أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون صدق الله العلي العظيم. درس قرآن میں سورة البقرہ آیت نمبر 73 کے ختم تک گزشتہ ہفتے باتیں آپ کے سامنے عرض کی جا چکی ہیں. آج کے اس درس کے اندر اس کے بعد کی دو آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں. پہلی آیت ہے آیت نمبر 74 اور دوسری ہے آیت نمبر 75. ان دونوں آیات مبارکہ کے تعلق سے باتیں عرض کریں گے. اللہ رب العزت سے دعا فرمائیں کہ اللہ کہنے سننے کے ساتھ ساتھ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ جو دو آیات ہیں آیت نمبر 74 اور آیت نمبر 75 جو آج ہمارے درس میں ہیں، پہلے ان آیات مبارکہ کا ترجمہ آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ ان کا ترجمہ کیا ہے، اس کے بعد ان کے معنی اور مطلب انشاءاللہ آپ کے سامنے عرض کیے جائیں گے. چنانچہ یہ جو آیت پاک ہے اس کا ترجمہ ہے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ سخت ہو گئے تمہارے دل اس کے بعد، اور وہ سخت ہو کر کے ایسے ہو گئے جیسے کہ پتھر یا پتھر سے بھی زیادہ سخت. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. کچھ پتھر تو ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے اندر سے نہریں پھوٹ کر کے نکلنے لگتی ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. اور کچھ پتھر ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اندر سے بڑی بڑی نہریں نہیں لیکن تھوڑا بہت پانی نکلنے لگتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. اور بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں جو گر جاتے ہیں اوپر سے نیچے کی طرف اللہ کے ڈر کی وجہ سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. اور اللہ تعالی غافل نہیں ہے تمہاری حرکتوں سے. أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ. یہاں تک جا کر کے یہ آیت نمبر 74 مکمل ہے، آگے آیت نمبر 75 شروع ہوئی ہے. پہلے ہم آیت نمبر 74 کی باتیں مکمل کریں، اس کے بعد آیت نمبر 75 کا ترجمہ عرض کروں گا. دیکھیں یہاں پر آپ نے یہ جو آیت پاک سنی، اس آیت پاک کے اندر آپ کو اندازہ لگا ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی نے دلوں کی ایک خاص کیفیت بیان کی ہے کہ لوگوں کے دل سخت ہو گئے، اور سخت ہونے کے بعد اللہ نے فرمایا اتنے زیادہ سخت کہ اب وہ سختی کے اندر کس کی طرح ہو گئے؟ پتھر کی طرح، سے سخت اور ٹائٹ دل ہو گئے.
यहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात बयान फरमाने के बाद कहा कि पत्थर की तरह तो बाद लोगों के हुए और कुछ लोगों के दिल तो पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए, पत्थर से भी ज्यादा। पत्थर के अंदर तो अल्लाह ने फरमाया तीन तरह के पत्थर होते हैं। बाज पत्थर वो होते हैं जिनके अंदर से पूरी पूरी नहरें निकल जाती हैं, चट्टानें पूरी फटी बीच में से और कहीं से चश्मा उबल पड़ा। फरमाया कि किसी पत्थर में से तो नहरें बहने लगती और किसी पत्थरों के अंदर अल्लाह ने ये मामला रखा है कि बहुत बड़ी नहर नहीं निकल रही लेकिन थोड़ा बहुत पानी निकलना शुरू हो जाता है। जो हजरात पहाड़ों वगैरह का सफर करते हैं उन्होंने इसका मुशाहदा किया होगा, पत्थरों के अंदर से कहीं कहीं से पानी निकल रहा है थोड़ा थोड़ा। और तीसरी किस्म अल्लाह ने बयान फरमाई पत्थरों की वो है कि जो ऊपर से नीचे गिर जाते हैं अल्लाह के डर और खौफ की वजह से, ऊपर से नीचे। ये तीन किस्में हैं पत्थर की। फरमाया कि पत्थर के अंदर तो पानी भी निकलता है, पत्थर ऊपर से नीचे भी गिर जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों के दिल इतने सख्त हो गए कि न इनके दिल कभी पसीजते हैं, न इनके आंसू कभी निकलते और ना ही इनके अंदर कभी अल्लाह के सामने झुकने का शौक पैदा होता है। इसलिए फरमाया अशद्दु कसवा कि इनके दिल सख्ती के अंदर पत्थर से भी आगे निकल चुके। ये है यहां पर बुनियादी चीज जिसकी आपके सामने वजाहत करनी थी। ये तो आयत मुबारक हुई। उसके बाद इस आयत पाक के मतलब के ऊपर आइए। सबसे पहली चीज यहां यह समझनी है कि अल्लाह ने फरमाया कि लोग तुम्हारे दिल सख्त हो गए, सुम्मा कसत कुलूबुकुम, तुम्हारे दिल सख्त हो गए। यहां पर गौर यह फरमाई कि ये जो फरमाया तुम्हारे, आप सब हजरात सुनते चले आ रहे हैं कि जहां जहां अल्लाह ने यहां पे तुम्हारे कहा है उस तुम्हारे के लफ्ज से कौन सी उम्मत मुराद है? बनी इसराइल। यहां पर ओरिजिनल में अल्लाह ने जिस कौम को मुराद लिया है वो उम्मत मोहम्मदिया नहीं है। असल अल्लाह तबारक व तआला यहां पर खिताब किस उम्मत से फरमा रहे? बनी इसराइल से, उसी से खिताब है। अल्लाह फरमा रहे बनी इसराइल तुम्हारे दिल सख्त हो गए। सख्त होने का मतलब देखिए, सख्ती तो एक चीज है लेकिन इसकी निस्बत बदलेगी तो मामला बदल जाएगा। मिसाल के तौर पर कोई आलिम दीन बैठा हुआ है और कोई वजह पता के एतबार से दीनदार आदमी लग रहा है, कुर्ता पजामा टोपी सब दीनी वजह पता में। अब आप वहां पर कहते किसी से तारुफ कराते हुए कि ये बहुत बड़े वाले हैं, बहुत बड़े वाले। अब जो इसके मतलब होगा मीनिंग होंगे वो आप समझ रहे होंगे कि क्या मतलब निकलेगा, यानी बहुत बड़े आलिम है, अल्लाह वाले हैं, बहुत बड़े हैं, ठीक है। और कभी कभी आप अपने घर के ऊपर बिठा करके कोई मिलने वाला आता है आपसे तो आप उसका तारुफ कराते जो देखने में बड़ा अपसेट सा लग रहा है और सर से पैर तक उल्टा सीधा मामला हो रहा है, आप तारुफ कराते हुए कहते हैं कि इनसे मिलिए ये बहुत बड़े वाले। अब जब वहां पर आप ये जुमला कहते हैं ये बहुत बड़े वाले, क्या मतलब होता है कि इनसे बच के रहना जिंदा आदमी को चलते चलते भेज देते हैं। दोनों जगह मतलब अलग अलग होता है। अगर कोई दीनदारी वजह कता के अंदर है और आप वहां पे कह रहे हैं कि ये बड़े वाले, तो बड़े वाले का मतलब कुछ और है। और जब कोई आदमी देखने से पहले ही बहुत बड़ा वाला लग रहा है अगर उसके लिए आप ये लफ्ज इस्तेमाल करें कि ये बड़े वाले हैं तो फिर वहां पे मतलब कुछ और होता है। लफ्ज एक है लेकिन आदमियों की निस्बत के एतबार से माना बदल गए। दिलों का सख्त होना, यहां पर अल्लाह ने बनी इसराइल के लिए कहा कि बनी इसराइल तुम्हारे दिल सख्त हो गए। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इनके दिलों में हक बात को कबूल करने की सलाहियत और एनर्जी ही खत्म हो गई, अब कबूल नहीं कर सकते।
गलत रास्तों के दीवाने हो गए ये सारे। यहां पर तो ये मतलब है, लेकिन एक जगह आता है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जमाना है, खिलाफत का दौर है, और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक जमात आती है बाहर से मुलाकात के लिए। वो लोग आए इस्लाम की तालीमात हासिल करने के लिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उन हजरात को कुरान पाक की तिलावत सुनवाई कि भाई इनको कुरान पाक सुनाओ। तो उन लोगों को कुरान पाक की तिलावत सुनवाई गई। उनके बारे में आता है कि उन्होंने जब कुरान पाक की तिलावत को सुना तो उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए, आंसू बहने लगे उनके। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने उनके आंसू को देखने के बाद फरमाया कि हा कदा कुन्ना, हमारा भी यही हाल था पहले, हमारा भी यही हाल था पहले। हत्ता तक्सुअ कुलूबुना, यहां तक कि हमारे दिल सख्त हो गए। अब हमारे दिल क्या हो गए? सख्त हो गए। अब यहां पर वो बात आप समझे जो मैंने अभी आपको मिसाल दी थी कि जुमला एक होता है लेकिन कहने वालों के एतबार से उसका मतलब अलग अलग हो जाता है। दिल सख्त हो गए यहां बनी इसराइल के लिए कहा जा रहा है, और वहां पर हमारे दिल सख्त हो गए यही जुमला सिद्दीक अकबर भी फरमा रहे, हजरत अबू बकर भी यही फरमा रहे कि हमारे दिल सख्त हो गए। लेकिन जो मतलब दिल के सख्त होने का यहां पर है वो नाऊज बिल्ला वहां पर नहीं होगा, निस्बत बदल गई है तो माना बदल जाएंगे। यहां मतलब है कि तुम्हारे दिल सख्त हो गए यानी अब तुम्हारे दिलों में हक बात कबूल करने की सलाहियत नहीं रही, खत्म हो गई। और हजरत अबू बकर सिद्दीक ये जो फरमा रहे कि हमारे दिल सख्त हो गए यानी जो कंडीशन हुजूर के जमाने में दिलों की थी, हजरत अबू बकर फरमा रहे अब वो कंडीशन हमारे दिलों की नहीं रही, थोड़ा सा मामला नीचे आ गया। लेकिन नऊज़ु बिल्लाह ये मतलब नहीं है जो यहां पर निकल रहा है कि अब उसमें कबूल करने की सलाहियत ही खत्म हो गई। समझ में आ गए ना आप हजरात को? तो सबसे पहली चीज ये आपके सामने अर्ज की है मैंने यहां पर कि दिल की सख्ती यहां पर कही गई है कि बनी इसराइल के दिल सख्त हो गए, वहां पर सिद्दीक अकबर ने अपने बारे में कहा है। यहां पर मुराद ये है कि दिल सख्त हो गए यानी अब वो क्या नहीं कबूल करेंगे, बताते नहीं आप लोग थक गए क्या सारे, क्या नहीं कबूल करेंगे, हक बात कबूल नहीं करेंगे। और वहां जो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमा रहे कि अब हमारे दिल सख्त हो गए, इसका मतलब ये नहीं है कि अब हम हक बात कबूल नहीं करेंगे, बल्कि इसका मतलब ये है कि जो कंडीशन किसके जमाने में थी, हुजूर के जमाने में थी, आज वो कंडीशन हमारे दिलों की बाकी नहीं रही। बात समझ में आ गई ना? तो दिलों की सख्ती के ऊपर सबसे पहली बात ये याद रखें। दूसरी बात यहां पर यह समझनी है कि दिलों के अंदर सख्ती जो आती है, हम कहते हैं ना कि ये शख्स बड़ा सख्त दिल है, यानी 10 बार समझा लो 100 बार समझा लो इसमें कभी असर होता ही नहीं, जिसे आप कहते हैं चिकना घड़ा है, जितनी बार भी इसके ऊपर कुछ भी पानी डालो वो सब स्लिप हो के बाहर, अंदर कुछ टिकता ही नहीं इसके अंदर। तो आदमी ये दिल इतना सख्त क्यों होता है? हदीस पाक के अंदर इसकी बड़ी प्यारी वजह बताई गई है, वो मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। दिलों की सख्ती किस वजह से होती है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस मुबारका के अंदर इरशाद फरमाया कि दिलों के अंदर जो सख्ती आती है उसका सबसे बड़ा जरिया है फजूल बातचीत करना, यानी बिना वजह बकवास करते रहना, बोलने का आदी। अब यहां पर बोलने का मतलब यह है कि उसके बोलने से न दीन का फायदा न दुनिया का फायदा, और बोलने पे लगा पड़ा। अच्छा, बाज हजरात होते हैं इस मिजाज के
आप उनको देखेंगे किसी महफिल के अंदर, उनका मिजाज होता है बोलना, बगैर बोले वो रह नहीं सकते, बोलना मिजाज है। 10 आदमी बैठे हुए हैं, वो शख्स जरूर बोलता रहेगा, उसकी जबान खामोश नहीं हो सकती। और आप देखेंगे कि फायदा न उसकी बातों से दीन का फायदा और न उसकी बातों से दुनिया का फायदा। जो शख्स बिना वजह फजूल जबान चलाएगा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फइन्नहु कसवतुल कल्बी। अल्लाह के नबी फरमाते कि इस फजूल जबान चलाने की वजह से दिलों में सख्ती पैदा हो जाती, फिर हक बात कबूल करने की सलाहियत नहीं रहती। वो हक बात क्यों कबूल करेगा? कबूल तो जब करेगा ना जब किसी की सुनेगा, वो तो सुनने को ही नहीं तैयार होता किसी। बाज़ लोग इतने शौकीन होते हैं बोलने के, अगर उनके पास में कोई मटेरियल नहीं भी है बोलने का, तो फिर वो बिना वजह झूठी बातें सुनानी शुरू करेंगे, लेकिन बोलना जरूरी है। हमारे यहां ऐसे लोगों को कहा जाता है कि ये साहब मजलिस को बड़ा बारौनक रखते, यानी बोलते ही रहते हैं बिना वजह। अगर हम में नऊज़ु बिल्ला किसी की फजूल गोई की आदत हो, तो अपने आप को इस आदत से बचाएं, अपने आप को दूर करें। अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस फजूल गोई को और जरूरत से ज्यादा कलाम करने को दिल की सख्ती का सबब करार दे रहे हैं। फरमाया दिल सख्त हो जाते हैं इसकी वजह से, अल्लाह ने ऐसा मामला रखा। तो दिलों की सख्ती के ताल्लुक से ये बात बताई। अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पे फरमा रहे कि तुम्हारे दिल सख्त हो गए। कहाँ तो बनी इसराइल से जा रहे, लेकिन हम और आप भी अपनी जिंदगी का जायजा लें कि हम अपनी जबान कितनी गलत इस्तेमाल करते, फजूल जबान। हजरत सानवी ने एक बुजुर्ग का जुमला लिखा है, फरमाया के बाज मरतबा मुझे पूरे पूरे दिन गम रहता है। किसी ने पूछा, हजरत किस बात का, किस बात का गम? मोबाइल चोरी हो गया, क्या हो गया, जेब कट गई, किस बात का गम रहता है पूरे दिन? कहा बाज मरतबा एक बात बिना वजह जबान से निकल जाती है तो पूरे दिन गम रहता है कि निकली क्यों, पूरे दिन इसी गम में रहते हैं कि निकली क्यों। एक बुजुर्ग के बारे में नकल किया गया कि उन्होंने 100 मरतबा इस्तिगफार पढ़ा, 100 मरतबा, और किस बात की वजह से कि एक शख्स के दरवाजे के ऊपर गए और जाने के बाद में वहां पे दस्तक दी, घर के अंदर से आवाज आई कि वो है नहीं। इन्होंने ये पूछ लिया कि कब आएंगे, अंदर से जवाब आया पता नहीं। इन्होंने 100 मरतबा इस्तिगफार सिर्फ इस बात का पढ़ा कि मैंने एक जरूरत से जायद सवाल क्यों किया, जब नहीं था तो मुझे खामोशी के साथ वापस आ जाना चाहिए। ये हजरात इतने इतने जुमले पे इस्तिगफार पढ़ लें, अगर मैं और आप इतने इतने जुमले पे इस्तिगफार शुरू करें ना, तो शायद दिन में खाना खाने का भी टाइम ना मिले, क्योंकि हमारी तो स्टॉक मार्केट ही बहुत होती है फजूल जुमलों की। और सुभान अल्लाह, इसमें मर्द मर्द, औरतों का तो क्या कहना। अगर आप वहां चले जाएं तो तस्वूर ही नहीं हो सकता, फोन के ऊपर बात करेंगी, कभी सुनना जब लड़कियां अपनी माओ से बात करती, जो शौहर है माशाल्लाह वो सुनते ही होंगे, बेटी नाश्ते में क्या बनाया था, दोपहर में क्या खाया था, आज शाम में क्या बनाओगी, तुम्हारा बच्चा सुबह कितने बजे सो के उठा था, मतलब इतनी चीजें सवाल के अंदर शामिल होती हैं। शायद मैं बहुत हल्की बता रहा हूँ आपको, इससे भी ज्यादा डिटेल में होती है बातें, बिना वजह की बातें। वो कितने भी बजे सोए कितने बजे उठे, तुम्हें वहां रहते हुए क्या टेंशन हो रही है इनकी, लेकिन सबकी फिक्र क्या बना, क्या खाया, क्या पकाया, हर एक का पता करने। ये मिजाज हो गया फजूल गोई का, हमारे यहां पे मर्दों के अंदर भी है और खवातीन के अंदर भी, इससे बचना चाहिए। फरमाए दिलों की सख्ती
और दिलों के अंदर जो ये अल्लाह की तरफ से नफूसत वाली बातें आती हैं, अल्लाह जो दिलों के नूर को खत्म फरमा देता है वो ज्यादा बोलने की वजह से होता है। कम कलाम करें और सलीके वाला कलाम करें, जिसे कहा जाता है क्या, 100 सुनार की और 1 लोहार की। जो आदमी कम बोलता है ना, वो जब बोलता है तो सारा मामला खत्म कर देता है, और जो बोलता ही रहता है उसकी बात पे कोई ध्यान भी नहीं देता कि जब टाइम मिलेगा जब सुन लेंगे, ये तो समाचार की तरह है, जब चाहे चैनल चला दो सुन लो, कोई ध्यान नहीं देता। फरमाए दिलों की सख्ती ज्यादा बोलने से होती है, इसलिए इसका इहतमाम फरमाए कि ज्यादा कलाम हमारी जबान से नहीं होना चाहिए, ताकि दिलों का मामला हमारा अल्लाह के यहाँ पे खराब ना हो। उसके बाद अगली चीज यहाँ पर यह समझनी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर फरमाया कि तुम्हारे दिल इसके बाद सख्त हो गए। किसके बाद सख्त हो गए? मिन बादी ज़ालिका, अल्लाह फरमा रहे तुम्हारे दिल सख्त हो गए, इसका मतलब तो आप समझ गए सारा। अब अगला जुमला समझे, अल्लाह ने फरमाया इसके बाद सख्त हो गए। किस चीज के बाद सख्त हो गए? यहां पर अल्लाह ने ये जो बात कही इसके बाद, इसका मतलब है अभी जो आपने पिछले हफ्ते वाकिया सुना था कि अल्लाह ने अपनी इतनी बड़ी कुदरत दिखाई कि एक मरे हुए शख्स को अल्लाह ने जिंदा कर दिया और उसने जिंदा होके बता दिया कि फूला ने मुझको कत्ल किया था और ये बता के दोबारा मर गया। अल्लाह ने इतनी बड़ी अपनी कुदरत दिखाई, लेकिन बनी इसराइल सुधरने का नाम नहीं ले रहे। अल्लाह ने फरमाया अब ये वाकई अभी देख करके अगर तुम नहीं सुधरे तो यही कहा जाएगा कि अब तुम्हारे दिल पत्थर की तरह सख्त हो गए। आ गए ना समझ में? अल्लाह ने ये जो यहाँ पे फरमाया इसके बाद सख्त हो गए, उसकी वजाहत में कर रहा हूँ किसके बाद सख्त हुए। जो वाकया अभी इतना अजीम शान देखा और अल्लाह की कुदरत का मुआयना किया, इतनी बड़ी अल्लाह की कुदरत देख करके भी तुम्हारे दिल नरम नहीं हुए और तुमने अल्लाह की बात मानना शुरू नहीं की, पता ये चला कि तुम्हारे दिल अब क्या हो चुके, पत्थर हो चुके। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने पत्थरों की 3 किस्में यहां पर बयान फरमाई है। अब जरा ये नोट कर ले 3 किस्में। सबसे पहले वो पत्थर जिनसे पूरी पूरी पानी की नहरें जारी हो जाती हैं, पूरी पूरी पानी की नहरें, यानी बेइंतहा पानी निकल गया वो पत्थर। आप जाएंगे जहां कहीं भी देखेंगे, जितने भी फॉल्स होते हैं, झरने होते हैं, वो सारे के सारे चट्टानों के अंदर से निकल रहे, पत्थरों के अंदर से आ रहे। आदमी ऊपर बढ़ता चला जाए, बढ़ता चला जाए, बढ़ता चला जाए, उनका सिर ही नहीं हाथ लगता आदमी को कि कहां है जाकर के मामले, पता ही नहीं कहां से आ रहे। अल्लाह ने फरमाया वइन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, कुछ पत्थर तो ऐसे उनमें से पूरी नहरें निकल जाती। फरमाया वइन्ना मिनहा लमा यशक्कु फयखरुजु मिनहुल मा, और बांस पत्थर ऐसे हैं जिनमें से पूरी नहरें नहीं निकलती बल्कि उनमें से थोड़ा बहुत पानी निकलता है, थोड़ा बहुत पानी। तो पहली किस्म पत्थरों की कौन सी, जिसमें से क्या निकल जाए, नहरें निकल जाए। दूसरी किस्म पत्थरों की वो जिसमें से क्या निकले, थोड़ा बहुत पानी निकल जाए। और तीसरी किस्म अल्लाह ने बयान फरमाई वइन्ना मिनहा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, पत्थरों की तीसरी किस्म ये है कि वो ऊपर से नीचे आकर के गिर जाते हैं। किस वजह से गिरते आके? अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के डर और खौफ की वजह से। लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के डर की वजह से। ये 3 किस्में हो गई पत्थर की। अब यहां पर आपको 2 बातें समझनी है, पहले ये 3 किस्में जहन के अंदर बिठाएं, तब इंशाल्लाह वो बातें समझ में आएंगी। पहली किस्म बताइए वो पत्थर जिसमें से क्या निकले, नहरें निकले। दूसरी किस्म वो पत्थर जिसमें से क्या निकले, थोड़ा पानी निकले।
और तीसरी किस्म वो पत्थर जो ऊपर से कहाँ आए, नीचे आए, और नीचे आने के बाद में वो क्यों आए, अल्लाह के डर और खौफ की वजह से। ये तीन किस्में होगी। देखिए पहली जो दो है वो तो सबने देखी है, सबके सामने आया, तो सबने देखा हुआ है पत्थरों में से पानी, नहरें निकलते हुए, थोड़ा बहुत पानी निकलते हुए, ये सब चीजें हमारी देखी हुई है, कोई बड़ा मसला नहीं। पत्थर गिरते हुए वो भी आपने देखे, चुनाचे पहाड़ों के रास्ते में आप कहीं भी देखेंगे कि जाम लगा हुआ है लंबा लंबा, और जब आप उतर करके जाके देखेंगे पता लगेगा ऊपर से कोई चट्टान नीचे आ गई इसलिए जाम लगा हुआ है, सब वेट में खड़े। तो ये हमारे सामने नजारे हैं सारे। तो तीनों चीजें ही हमारे सामने आती हैं जो अल्लाह ने यहां पत्थरों की बयान फरमाई। लेकिन जो ये लास्ट वाली चीज अल्लाह ने बताई है कि पत्थर ऊपर से नीचे आते हैं, और उसकी जो वजह बताई है ना कि अल्लाह के डर की वजह से नीचे आते हैं, कुछ लोगों को ये बात समझ में नहीं आती कि अल्लाह का डर पत्थरों को क्यों है, पत्थरों में अल्लाह के डर का क्या मतलब। अब मैं उसकी थोड़ी सी वजाहत करूंगा आपके सामने कि पत्थरों के अंदर भी क्या वाकई अल्लाह का डर होता है या नहीं होता। बाद हजरात ने यहां पर इसका इनकार कर दिया और उन्होंने दूसरे माना यहां पे बुराद लेने की कोशिश की कि पत्थर ऊपर से गिरते हैं अल्लाह के डर की वजह से नहीं, वो तो बैलेंस उनका खराब हो जाता है इसलिए ऊपर से नीचे लुढ़क जाते। इतने साल से रखा था आज तक नहीं खराब हो रहा था, बैलेंस आज ही होने को रह गए तो बैलेंस खराब हो जाता है इसलिए ऊपर से नीचे आते। अल्लाह फरमा रहे हैं कि वजह क्या है उनके ऊपर से नीचे आने की, अल्लाह का डर। पत्थरों के अंदर भी और इन चीजों के अंदर भी अल्लाह ने एहसास रखा है, एहसास खत्म नहीं हुआ इन चीजों के अंदर, ये अलग बात है कि हमें महसूस नहीं होता। चुनाचे कुरान पाक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने साफ साफ इरशाद फरमाया وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ। अल्लाह ने फरमाया कुरान में कि दुनिया की जितनी भी चीजें हैं ये सारी अल्लाह की तस्बीह बयान करती हैं, लेकिन तुम्हें उनकी तस्बीह समझ में नहीं आती। तमाम चीजें बयान करती हैं, ए टू जेड, अलीफ से लेकर या तक तमाम चीजें अल्लाह ने बयान फरमाया है। सारी चीजें कायनात की क्या करती हैं, अल्लाह की तस्बीह बयान करती, हर चीज अल्लाह की तस्बीह। तो तमाम चीजों के अंदर पत्थर भी दाखिल है या नहीं है, और जब वो अल्लाह की तस्बीह कर रहा है और कुरान यहां पे कह रहा है कि वो तस्बीह में अल्लाह के डर की वजह से नीचे गिर जाते, तो ये मुमकिन है या नहीं है। हमारे लिए कोई नामुमकिन वाली बात नहीं है, इसलिए नहीं है क्योंकि ये बात किसने कह दी है, कुरान ने कह दी। अगर कुरान और हदीस के अलावा कहीं और आती तब तो सोचते, लेकिन जब कुरान ने ये बात कह दी कि उनको एहसास होता है और कुरान ने ये भी कह दिया कि वो अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, तो जब अल्लाह की तस्बीह भी बयान कर रहे हैं तो अल्लाह का डर नहीं होगा उनके दिलों के। अब अगर वो अल्लाह के डर से लुढ़क जाए और नीचे गिर जाए तो ये कोई खिलाफ अकल बात नहीं है, बिल्कुल अकल के मुताबिक है और हम इसको बिल्कुल आराम से तस्लीम कर सकते हैं, कोई परेशानी की बात नहीं। इसी तरह एक सहाबी है हजरत जाबिर बिन समूरा रजी अल्लाह तआला, जाबिर बिन समूरा, हजरत जाबिर बिन समूरा रजी अल्लाह तआला के बारे में आता है, उन्होंने फरमाया हुजूर का एक इरशाद नकल किया। जाबिर बिन समूरा हुजूर का इरशाद नकल करती कि हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मैं आज भी उन पत्थरों को पहचानता हूं। हुजूर फरमा रहे कि मैं आज भी उन पत्थरों को पहचानता हूं जो पत्थर मुझको नबुव्वत मिलने से पहले सलाम करते थे। हदीस का मजमून है, नबुव्वत से पहले सलाम करते थे।
अल्लाह के नबी फरमा रहे कि मैं आज भी उन पत्थरों को जानता हूं कि ये पत्थर मुझे सलाम करते थे। अब देखें आप, मैं वो आयत समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अल्लाह ने कहा है कि पत्थर अल्लाह के डर से गिर जाते हैं, कोई नामुमकिन बात नहीं है, नामुमकिन बात नहीं है। ये हदीसें हमें समझा रही हैं, अल्लाह ने बहुत उनके अंदर हिस रखी है, एहसास करने का मादा बहुत ज्यादा रखा है उनके अंदर, ये क्वालिटी अल्लाह ने उनके अंदर रखी है। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मैं उन पत्थरों तक को पहचानता हूं कि जो मुझे सलाम करते थे। अब जो पत्थर सलाम कर रहे हैं, क्या उनके अंदर इतना एहसास नहीं होता कि वो अल्लाह के डर से नीचे को गिर जाए? क्या मुश्किल बात है इसके अंदर। इसी तरह हदीस पाक के अंदर आता है कि एक मरतबा हुजूर अलैहिस्सलाम हीरा पहाड़ पे चढ़े, जहां पे गारे हीरा है, एक है गारे सौर और एक है गारे हीरा। गारे सौर अलग है, गारे हीरा अलग है। गारे सौर वो है जिस गार के अंदर हुजूर ने हिजरत की रात कियाम फरमाया था, और गारे हीरा वो है जिस गार के अंदर हुजूर को अल्लाह ने नबूवत अता फरमाई थी। आदमी जमीन पे खड़े होके ना ऐसे करके देखता है, ऊपर 3 किलोमीटर चढ़ करके आती है, इतनी ऊंचाई के ऊपर, पहाड़ के ऊपर। तो गारे हीरा वहां पर, वो गारे हीरा, तो वो जो पहाड़ है ना, हीरा नामी पहाड़, उसके अंदर वो गार है। उस पहाड़ पर एक मरतबा हुजूर गए, और जब वहां पर गए तो जाने के बाद में आपके साथ में हजरत अबू बकर भी है, हजरत उमर भी है, हजरत उस्मान भी हैं, हजरत अली भी हैं, हजरत तलहा हैं, हजरत जुबैर हैं, 6 सहाबा-ए-किराम और हुजूर, 6 के 6 के नाम याद रखिएगा। 4 तो खुलाफाए राशिदीन हो गए, उसके अलावा 2 और हैं, तलहा और जुबैर, तलहा और जुबैर। ये 6 के 6 हजरात वहां पे हीरा पहाड़ पर गए हुजूर के साथ, कुल मिला के 7 अफराद। जब हीरा पहाड़ पर पहुंचे और वहां पर ऊपर जाकर के रुके अल्लाह के नबी, तो हदीस पाक के अंदर आता है हीरा पहाड़ खुशी से हिलने लगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपना पैर मारा हीरा पहाड़ के ऊपर के, हीरा खामोश हो जा, क्यों हिल रहा है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ मारा है, पैर मारा है वहां पे कि रुक जा, क्यों हिल रहा है? और आगे आपने इरशाद फरमाया, तेरे ऊपर एक नबी है और सिद्दीक है और शहीद है, तेरे ऊपर नबी है, सिद्दीक है और शहीद है। अब यहां पे 2 बातें देखें, पहाड़ के ऊपर पैगंबर गए हैं, पहाड़ खुशी से हिला है हदीस पाक के अंदर आकर, और अल्लाह के नबी ने उसे रोका है वहां पर। अगर वो खुशी से झूम सकता है तो अल्लाह के डर से चट्टान गिर नहीं सकती थी। वही नमी नहा लमा यह भी तो बिन खशियत अल्लाह, ये चीज समझाना चाह रहा हूं कि यहां जो अल्लाह ने फरमाया कि पत्थर गिर जाते हैं अल्लाह के डर से, कोई नामुमकिन बात नहीं। ये मिसाल इसलिए मैं हदीस से अर्ज कर रहा हूं। दूसरी बात यहां पर यह कि हुजूर ने जो जुमला फरमाया ना, ये भी बड़ा तवज्जो के काबिल है। आपने फरमाया तेरे ऊपर एक नबी, एक सिद्दीक और शहीद है। हुजूर तो हुजूर हो गए, हजरत अबू बकर सिद्दीक, सिद्दीक से मुराद हजरत अबू बकर हो गए, और आगे आपने फरमाया शहीद है, बाकी जितने सहाबा इकराम थे वो सब शहीद हुए। वहां पे जितने सहाबा इकराम थे, सिद्दीक अकबर, अच्छा आपने ये नहीं फरमाया मैं हूं और मेरे सहाबा हैं, या ये नहीं कहा मैं नबी है और शहीद है, आपने फरमाया नबी है, सिद्दीक है और शहीद है। नबी अलग हो गए, सिद्दीक कह के हजरत अबू बकर सिद्दीक की शहादत नहीं हुई है, आपका इंतकाल हुआ है नॉर्मली तरीके पे, अल्लाह के नबी ने उनको भी अलग कर दिया, और फिर उसके बाद में आपने फरमाया और शहीद है। उसके अलावा हजरत उमर, उस्मान, अली, तलहा और जुबैर सबको अल्लाह ने शहादत अता फरमाई, सब शहीद हुए।
ये भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का बड़ा प्यारा मोजिजा है। हुजूर उस वक्त में जब ये छह के छह हजरात, इन हजरात ने क्या तवज्जो की होगी कि क्या मतलब इस जुमले का, लेकिन क्या पता था हुजूर उस दिन हीरा पहाड़ पे सबको सनद शहादत अता फरमा चुके। उस कंपनी को यहीं से धोखा लग गया। किस कंपनी को? बरेलवी कंपनी को। क्या धोखा लग गया यहां से? यहां से धोखा ये लग गया, उन्होंने कहा हुजूर तो आलिमुल गैब है। हुजूर क्या है? आलिमुल गैब। यहीं से मामला खराब हो गया। हम कहते नहीं आलिमुल गैब नहीं, वो कहते देखो बता दिया ना, अभी तो सारे जिंदा खड़े और हुजूर ने आगे तक का बता दिया, 50-60 साल तक का केस सुना दिया कि क्या क्या होगा किसके साथ में, आलिमुल गैब है। हम कहते नहीं आलिमुल गैब अब भी नहीं है। अल्लाह ने हुजूर को बता दिया था इन सहाबाए किराम के बारे में, इसलिए हुजूर ने बता दिया, लेकिन जिनके बारे में नहीं बताया उनका हुजूर को कोई इल्म नहीं। यहां पे जो हुजूर ने ये खबर दी, ये किस तरह से खबर दी? खबर की सोर्स क्या थी? अल्लाह की तरफ से वही, अल्लाह ने बताया। और जहां पे अल्लाह ने खबर नहीं दी वहां पे अपने मौजे के अंदर दाखिल होने वाले कीड़े का भी नहीं पता लगा कि मौजे के अंदर तकलीफ दे कीड़ा बैठा हुआ है। मैंने अर्ज किया था आपके सामने। तो बहरहाल ये वाकया पेश आया, इससे समझ में आया कि अल्लाह ने एहसास रखा हुआ है, इन चीजों के अंदर भी एहसास है। ये जो हमें लग रहा है ना कि लकड़ी है, ये पत्थर है, ये सीमेंट है, ये फर्श है, इनमें कोई एहसास नहीं है, ये इसलिए कि हम इनके एहसास का एहसास करने के काबिल नहीं है, इसलिए हमें नहीं पता लग रहा, वरना अल्लाह ने एहसास का मादा हर जगह पे रखा। इसी तरह एक और वाकिया सुनिए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मस्जिद नबवी में खुतबा देते थे जुमा का। उस वक्त में इब्तिदाई जमाना था इस्लाम का, इतने ज्यादा आला दर्जे के अजबाब थे नहीं माशाल्लाह, जैसे आज है हमारे यहां ये शानदार शानदार टाइलों के खुतबे मिंबर लगे हुए, ऐसे आलीशान मिंबर तो थे नहीं। अल्लाह के नबी तो वैसे ही खड़े होकर के हाथ के अंदर आस्था लेके खुतबा दे दिया करते थे। अच्छा, हाथ में लेने के लिए सहारा लगाने के लिए भी कोई चीज नहीं थी, तो सहाबाए किराम ने एक खजूर का तना था, दरख्त का, खजूर के दरख्त का एक तना था, वो लाके रख दिया था और वो रखा रहता था। हुजूर उसके ऊपर हाथ रख के खुतबा देते थे। कुछ दिन के बाद सहाबाए किराम में से एक सहाबी ने हुजूर के लिए लकड़ी का बढ़िया सही मेंबर बनवा दिया और वो रख लिया गया। अब जब वो मेंबर आया तो जाहिर सी बात है वो जो हाथ में लेकर के जिसपे सहारा लेकर के खड़े होते थे अब उसकी जरूरत नहीं रही। अल्लाह के नबी ने उसे हटवा के किनारे रखवा दिया, एक किनारे रखा है वो खजूर का तना। और अल्लाह के नबी आज जुमे का खुतबा देने के लिए आए हैं और नए मिंबर के ऊपर से खुतबा दे रहे हैं। जब आप मिंबर के ऊपर पहुंचे और आपने मिंबर के ऊपर से खुतबा देना शुरू किया, हदीस मुबारक के अंदर आता है कि सहाबाए किराम को मस्जिद के अंदर से रोने की आवाज आने लगी, रोने की आवाज आ रही है। सहाबा भी परेशान है, हुजूर भी परेशान है कि ये आवाज कहां से आ रही है रोने की। हर एक इधर देख रहा उधर देख रहा, कहीं किसी को कोई ऐसा पता नहीं चल रहा कि ये रोने की आवाज कहां से आ रही है। सहाबा इकराम इरशाद फरमाते हैं जब ज्यादा वक्त गुजरा और हमें पता न चल सका कि ये रोने की आवाज कहां से आ रही है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जरा उधर की जानिब देखो। सहाबा फरमाते हैं जब हमने गौर किया तो वो जो खजूर का तना अलग कोने में पैगंबर ने हटवा के रखवाया था उसमें से रोने की आवाज आ रही, उसमें से। सहाबा ने कहा हजरत ये रो रहे पैगंबर की जुदाई में के हुजूर मेरे ऊपर हाथ रख के खुतबा देते थे और आज मैं महरूम हो गए। सहाबा फरमाते हैं हुजूर ने खुतबा रोक दिया और खुतबा रोकने के बाद मिंबर से उतर गए और उतर करके वहां गए जहां कोने में वो रखा था
और उसके पास गए और उसके पास जाकर के उसको अपने सीने से लगाए जैसे बच्चे को लगाया जाता है, और लगाने के बाद में उसको हल्के हल्के अपने हाथ से सहलाया। सहाबा फरमाते थोड़ी देर के बाद वो गले लगे लगे रोने की आवाज बंद हो गई पैगंबर की। وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ असल ये आयत समझा रहा हूँ। अल्लाह फरमा रहे हैं कि पत्थर अल्लाह के डर से गिर जाते हैं, कोई मुश्किल है ये गिरना? मना तो आप पहले भी करते जब तक मैंने कोई मिसाल न दी थी, लेकिन अब ये सारी बातें सुन के अब मजबूत वाला मना होगा कि हाँ वाकई कोई नामुमकिन बात नहीं है, और हम अब इसको मानने के लिए तैयार हैं कि वाकई ऐसा हो सकता है। ये इतनी सारी मिसालें मैंने अर्ज की ये समझाने के लिए कि ये होना कोई नामुमकिन बात नहीं है, कोई इम्पॉसिबल चीज नहीं है, ये बिल्कुल मुमकिन है और ऐसा हो सकता है। और ये सारी की सारी मिसालें हमारी इसी बात को वाजे करती हैं। समझ में आ गए ना मजबूत? उसके बाद अगली चीज यहां पर ये समझनी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहां पर ये बात इरशाद फरमाई कि पत्थर तीन तरह के हैं, दिलों का मामला तीन तरह का है, लोग भी इंसान भी तीन तरह के। कुछ इंसान क्या होते हैं, ऐसे होते हैं कि जो खुद भी फायदा उठाते हैं और दूसरों को भी बेइंतहा फायदा पहुंचाते हैं, खुद भी बहुत फायदा उठा रहे हैं और दूसरों को भी बहुत फायदा। ये है पहले वाले पत्थरों की तरह, पहली वाली की मिसाल। और कुछ इंसान क्या होते हैं, वो खुद तो नफे में चल रहे हैं लेकिन दूसरों को थोड़ा बहुत नफा पहुंचा देते हैं, कभी चाय बिस्कुट खिला दिया, हल्का फुल्का फायदा पहुंचा दिया। तो कुछ लोग होते हैं जो थोड़ा बहुत फायदा पहुंचाते हैं किसी को, ये दूसरी क्वालिटी में आ जाएंगे जो अल्लाह ने दूसरी किस्म बयान फरमाई है, जिनसे हल्का हल्का पानी निकलता है। अच्छा तीसरे जो होते हैं ना, वो तीसरे क्या होते, फायदा किसी को नहीं पहुंचाते, बस अपनी दुनिया में मस्त रहते हैं, लेकिन कम से कम अल्लाह का करम ये कि नुकसान भी नहीं पहुंचाते अपनी दुनिया में। फरमाइए तीसरे हैं जो बस अपने अपने में लगे हुए हैं, उनसे दूसरों को फायदा नहीं पहुंच रहा, वो पत्थर अपनी दुनिया में मस्त है, दूसरों को फायदा नहीं पहुंच रहा, उससे पहले के जो दो थे उनसे दूसरों को फायदा पहुंच रहा था। बात समझ में आ गई? पहली वाली जो किस्त में उसके बारे में लिखा है, उससे मुराद है अंबियाए किराम। कौन मुराद होते हैं? अंबियाए किराम, जिनसे दुनिया सैराब होती है, दुनिया फायदा उठाती है, खास तौर से अंबियाए किराम। और दूसरी वाली के अंदर अंबियाए किराम के वारिस खास तौर से उलमाए किराम, और जो आम लोगों में वो हजरात जिनके अंदर बहुत आला दर्जे की क्वालिटीज मौजूद हो, और तीसरे दर्जे के आम पब्लिक जो होती है जिसको किसी के नफा नुकसान से मतलब नहीं, उनका अपना मामला चल रहा है, आम पब्लिक। तो यहां पे तीन तरह के पत्थर होते, तीन तरह के आदमी मुराद हैं कि लोगों में भी ये क्वालिटीज होती। अल्लाह ने फरमाया तीनों में से तो कोई से बन जाओ, इन तीनों में से तो कोई से बन जाओ, किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकते तो कम से कम नुकसान तो मत पहुंचाओ। और अल्लाह रहम करे आज हमारे मुआशरे में इन तीनों में से तो बहुत कम है, चौथी क्वालिटी ज्यादा है, चौथे वाले ज्यादा है जिसका अल्लाह ने यहां जिक्र भी नहीं किया। कौन सी है वो चौथी? जो दूसरों को क्या पहुंचाती, नुकसान, नुकसान पहुंचाने वाली, खुद का फायदा हो या ना हो दूसरे को फायदा पहुंचाना तो बहुत दूर की बात है, अगर कभी सोचेंगे भी तो इस बात को सोचेंगे कि इसको नुकसान कैसे पहुंचाएंगे। बहरहाल यहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने ये तीन तरह के पत्थर जिक्र फरमाए हैं और पत्थरों की क्वालिटी जिक्र फरमाई है। अल्लाह ने यहूदियों से उस जमाने के बनी इसराइल से कहा है कि पत्थरों के अंदर भी ये खसूसियात मौजूद है, तुम्हारे दिल तो पत्थर से भी ज्यादा गए गुजरे हो गए, इनके अंदर तो कोई भी सलाहियत कबूल करने की बची नहीं।
और आयत पाक के अंदर जो ये अलग अलग अल्फाज हैं, उन अल्फाज की ये मैंने आपके सामने वजाहत की है कि यहाँ पर अल्लाह ने पत्थर की जो तीन किस्में बयान की है उसमें तीसरी वाली किस्म को समझने के लिए ये कुछ मिसालें जरूरी हैं जो आपके सामने अर्ज कर दी है कि अल्लाह के डर से पत्थरों के गिरने का क्या मतलब हुआ करता है। उसके बाद अगली चीज यहां पर यह समझे कि बनी इसराइल का मामला चल रहा है और दिल इनके सख्त हो चुके हैं, ये मजमून अल्लाह ने आयत नंबर 74 के अंदर बयान फरमा दिया। आयत नंबर 74 यहां पर मुकम्मल हो जाती है। उसके बाद आगे है आयत नंबर 75। अब इस आयत मुबारक का तर्जमा सुनिए, फिर उसके बाद एक दो बातें इसकी बता दी। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते أَفَتَطْمَعُونَ أَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کیا تم تمنا کرتے ہو اس بات کی کہ ایمان لے کر کے آ جائیں بنی اسرائیل یہ یہودی تمہارے ساتھ میں، کیا تم تمنا کرتے ہو اس بات کی کہ ایمان لے آئے؟ کون ایمان لے آئے؟ بنی اسرائیل، کس کے ساتھ میں؟ تمہارے ساتھ میں۔ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ، اللہ نے فرمایا ان میں تو ایسے ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو اللہ کا کلام سنتے ہیں اور اس کے بعد اس کو آگے پیچھے کر دیتے ہیں۔ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ، کیا سنتے ہیں؟ اللہ کا کلام سنتے ہیں اور اللہ کا کلام سننے کے بعد اس کو کیا کر دیتے ہیں؟ آگے پیچھے کر دیتے ہیں۔ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور یہ حرکت وہ جان بوجھ کر کے کرتے ہیں، اللہ کے کلام کو آگے پیچھے کرنا، اپنے مطلب کی باتیں نکالنا، یہ حرکت وہ جان بوجھ کے کرتے ہیں۔ اللہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ اللہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ اللہ کے کلام میں جان پوچھ کے آگے پیچھے مضمون کو کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ ہمیں اس پر عمل کرنے میں پریشانی نہ ہو، جہاں جو مضمون آسان لگا اس مضمون کو عمل میں لے آئے اور جو بھاری لگا اس کو غائب کر دیا کہ نہیں یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے، یہ کتاب کا حصہ نہیں ہے، اپنی کتابوں میں گڑبڑیاں کرتے۔ تو یہ معاملہ ہے اس قوم کا۔ اللہ نے فرمایا ایسی قوم کیا ہدایت پر آئے گی؟ اگر دھوکے سے یہ غلطیاں کر رہے ہوتے تو یہ سدھر بھی سکتے تھے، لیکن یہ دھوکے سے نہیں کر رہے یہ سارے کام، بلکہ یہ کیسے کر رہے ہیں؟ جان کر کے کر رہے ہیں۔ اور آپ اسی کو سدھار سکتے ہیں جو غلطی میں مبتلا ہو، اور جو جان کے غلطی کرے اس کو نہیں سدھار سکتے۔ مشہور جملہ ہے نا کہ جو مریض اپنے آپ کو مریض سمجھے ڈاکٹر اس کا علاج کرے گا، اور جو اپنے آپ کو خود ہی بہت بڑا فٹ اینڈ ہٹ سمجھ رہا اس کا کون علاج کر لے گا؟ اس کا کوئی علاج نہیں کر سکتا۔ مریض مریض سمجھے اپنے آپ کو تب علاج ہوگا اس کا۔ اب آیت مبارکہ کے معنی سمجھے، افتطمعون، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہے ہیں کہ تم خواہش کرتے ہو۔ یہاں پر یہ جو کہا کہ تم خواہش کرتے ہو، یہاں پہ تم سے مراد اللہ کا اب انداز بدلا ہے۔ اب تک جتنی جگہ تم یہ لفظ آیا تھا، سب جگہ کون مراد تھا؟ بنی اسرائیل۔ یہاں پر آ کر کے یہ پہلا مقام ہے، یہاں پر اللہ فرما رہے کہ تم خواہش کرتے ہو، اس تم سے مراد بنی اسرائیل نہیں ہے، بلکہ اس تم سے مراد امت محمدیہ کے مسلمان ہیں، امت محمدیہ۔ اللہ فرما رہے امت محمدیہ تم یہ خواہش کرتے ہو۔ کیا خواہش کرتے ہو؟ کہ ان یؤمنو لکم، کہ یہ یہودی اور بنی اسرائیل سارے ہماری طرح ایمان والے ہو جائیں۔ اللہ فرما رہے کیا خواہش کرتے ہو؟ کہ یہ سارے کے سارے کیا ہو جائیں؟ مسلمان بن جائیں، ایمان والے بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی یہاں پہ تسلی دے رہے ہیں کہ پریشان نہ ہو، یہ نہیں بننے والے، پریشان نہ ہو، جو تھوڑے بہت بننے ہیں وہ بن گئے، باقی کے لیے ٹینشن نہ لو۔ کیونکہ صحابہ کرام رات دن محنت کرتے تھے ان کے اوپر،
अच्छा, सहाबाए किराम को हैरत भी होती थी, परेशानी भी होती थी कि जो मक्का के काफिर हैं वो अल्लाह को नहीं मान रहे, वो इतनी हैरत की बात नहीं है, क्योंकि वो तो जानते ही नहीं है तौहीद क्या होती। लेकिन ये जो है बनी इसराइल और यहूदी और ईसाई हैं, तो ये हजरत मूसा और ईसा के मानने वाले, तौहीद तो इनके यहाँ पे मौजूद है। तो जब इनके यहाँ पे तौहीद मौजूद रही है और अल्लाह को जानते हैं, अल्लाह को पहचानते हैं, तो अब अल्लाह को मानने में क्या रुकावट आ रही है? और बात भी सही है सहाबा किराम की, हैरानी की बात थी सहाबा के लिए कि ये क्यों नहीं मान रहे। वो मुशरिक नहीं मानते थे मक्कतुल मुकर्रमा के, काफिर नहीं मानते थे, वो समझ में आता था सहाबा को कि वो तो जानते ही नहीं कुछ बिल्कुल, वो तो 360 बुतों के पुजारी हैं। शकर अलग से मांगते, चावल दूसरे से मांगते, दाल मांगनी हो तो तीसरे से मांगते, हर मसले का हल अलग के पास में, उनके पास तो ये हाल था। लेकिन यहां पर ये जो यहूदी हैं और ईसाई हैं, ये तो नबियों के मानने वाले थे। मुसलमान ये सोचते थे कि इनको तो तौहीद का इल्म है ही, ये तो हुजूर पे जल्दी से ईमान लेकर के आ गए। अल्लाह ने तसल्ली दी और फरमाया मुसलमानों परेशान न हो, तुम किसके बारे में सोच रहे हो कि ये ईमान लेकर के आ जाए? अल्लाह ने फरमाया इनकी हरकतें तो देखो कैसी कैसी है, ये कहां से ईमान ले आएंगे? तसल्ली दी है अल्लाह ने मुसलमानों को। क्या हरकत बताई अल्लाह ने? अल्लाह ने फरमाया यस्मऊना कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिफूनहू, अल्लाह का कलाम सुन के उसमें अपनी तरफ से मिला देते थे कि ये भी अल्लाह ही का कलाम है। अल्लाह का कलाम सुन के उसमें अपनी तरफ से बना के वो भी उसी किताब में लिख देते थे कि ये भी अल्लाह ही का कलाम है। ऐसे जालिम थे। चुनांचे आपको बताऊं, जब हजरत मूसा के साथ 70 आदमी गए थे, 4 हफ्ते पहले वाले केस में चले जाइए, जब 70 आदमी पहाड़ पे गए थे, वो सारे के सारे कहा था हम तो सुनेंगे, अल्लाह ने डायरेक्टली कहे हमसे तब मानेंगे, कहा चलो आ जाओ 70 आदमी चलो। अब वहां गए थे, वहां जाने के बाद अल्लाह ने डायरेक्टली इनको ऑर्डर दे दिए थे कि ये सारी चीजें लो, सुन लो सारे के सारे, सुन लिए सबने। उसके बाद जब वापस आए, आने के बाद सारी कौम इकट्ठी हो गई, पूछा आ गए हमारे गुरुजी सारे, कहा बताइए अल्लाह ने क्या क्या कहा? तो उन्होंने सारी बातें बताई अल्लाह ने जो जो कहा था कि ये करना ये करना ये करना ये करना ये करना। और पता है आखिर में क्या कहा? आखिर में कहने लगे कि अल्लाह ने आखिर में ये भी फरमाया है कि इन तमाम बातों में जो आसान लगे वो करना, जो मुश्किल लगे वो छोड़ देना। ये भी जोड़ दिया अपनी तरफ से। अल्लाह फरमा रहे ये इतनी जालिम कौम है, डायरेक्टली इनको कह दिया, डायरेक्टली बता दिया, तब भी जाके अपनी तरफ से बातें मिला दी उसके अंदर, अपनी तरफ से बातें। उम्मत मुहम्मदिया की इतनी कदर वैसे ही थोड़ी है, ये उम्मत बड़ी लाजवाब उम्मत है। अल्लाह का लाख लाख करम और एहसान है अल्लाह ने इस उम्मत में पैदा किया। वहां पे अल्लाह डायरेक्टली कह रहे हैं तब मानने को तैयार नहीं, और यहां माशाल्लाह उम्मत मोहम्मदिया का मामला देखिए, आप अपने यहां पर दीन की बातें एक आलिम दीन उसे सुन रहे हैं और उन बातों को तस्लीम कर रहे हैं और उन बातों के अंदर शक और शुबा नहीं कर रहे। ये कितनी बड़ी खैर की बात है, जहां बनी इसराइल अल्लाह तक की मानने को तैयार नहीं है। आप दोनों का मुकाबला करके देखें, दोनों के हालात का मुआयना करें और देखें और जायजा लें कि उम्मत मोहम्मदिया में और बनी इसराइल में फर्क कितना हो रहा है। उनसे अल्लाह मियां डायरेक्टली कह रहे हैं वो तब नहीं मान रहे, और माशाल्लाह उम्मत मोहम्मदिया वाले यहीं पे डायरेक्टली ना सुनकर न जाने कितने वास्तों से उलमा की जबान से सुन रहे हैं और उन बातों पे अमल कर रहे हैं। हाँ कुछ तो होते हैं जो कहते हैं नए नए मुल्ला नई नई बातें, कुछ तो होते हैं वायरस वाले जिनमें कोरोना वायरस होता है, अभी मैं समझाऊंगा उसके ऊपर भी, वो उससे भी बहुत घबरा रहे हैं लोग, अभी आ रहा है वो टॉपिक। कुछ होते हैं बेचारे जो सुनते भी और टांगे भी खींचते हैं कि इस मौलवी ने ये बता दिया, उसने ये बता दिया,
मेरे बारे में कहते हैं इसने हमारे मुर्दों को फंसा दिया कब्र में। मैं अपने इलाके में गया, कहने लगे कि ये कहते मुफ्ती साहब ने मुर्दों को ही फंसा दिया। मैंने कहा मैंने क्या जुल्म कर दिया मुर्दों पे? कहा मुफ्ती साहब ने बता दिया कि तख्ते ज्यादा ऊपर ना लगाओ, बस पेट के ऊपर लगा दिया करो। अब जब बिठाया जाएगा वो फंसेगा नहीं हमारा मुर्दा। बताइए मुझे क्या मिल रहा उनके मुर्दे फंसवा के किसी के। लेकिन बहरहाल यही मिल रहा है कि सुनना है, हम तो हैं ही सुननी सारे के सारे, तो सुनना अपनी किस्मत में है, सुन रहे हैं अल्लाह के फजल से, सुनना भी है सुनाना भी है। लेकिन अक्सर का हाल मैं अर्ज कर रहा हूं, अक्सर माशाल्लाह वो है कि सुन लिया और मान लिया, सुन लिया और मान लिया, ये मामला है हमारे यहां पर। और बनी इसराइल वहां डायरेक्टली भी नहीं, तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं अल्लाह ने यहां पे ये जो बात फरमाई कि तुम किस कौम से हिदायत की उम्मीद कर रहे हो, अरे ये तो वो कौम है कि जो अल्लाह के कलाम तक के अंदर अपनी बातें शामिल कर देती। सुम्मा युहर्रिकूनहु यस्मऊना कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिकूनहु, ये अल्लाह के कलाम को सुनते हैं और उसके अंदर अपनी तरफ से बातें शामिल कर देते हैं, अपनी तरफ से। चुनाचे एक मरतबा इनका मामला पेश आया हुजूर के जमाने में, एक यहूदी ने एक यहूदन से जिना कर लिया, जिनाकारी का। अब फैसला कराना है। अच्छा, अब फैसला कराने के लिए इन्हें भी पता था कि हम में कोई इतना काबिल है नहीं, हुजूर के पास आ गए, हुजूर आप फैसला फरमा दीजिए सजा का। हुजूर ने फरमाया कुरान को तो तुम मानते नहीं, कब तौरात के मुताबिक फैसला कर दीजिए, तौरात के मुताबिक। हर एक से कराते अपनी मनमानी है, जो दिल में आएगा वही। कहने लगे आप तौरात के मुताबिक फैसला कर दीजिए। हुजूर ने इन्हीं से पूछ लिया कि भाई क्या लिखा तुम्हारी तौरात में जीना की सजा? तो मालूम है क्या कहने लगे, जीना की सजा हजरत ये लिखी हमारी किताब में कि थोड़ी बहुत पिटाई कर दी जाए और उनकी बेइज्जती कर दी जाए और छोड़ दिया जाए, बस इतना लिखा। बहू ऐसे ही दो चार थप्पड़ मार के शहर में घुमा के उनको और रवाना कर दो घर, बस ये है। वहीं बैठे थे एक साहबी अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रजी अल्लाह तआला, अब्दुल्लाह इब्ने सलाम वहीं तशरीफ फरमाए। अब्दुल्लाह इब्ने सलाम पहले खुद यहूदी थे और अब इस्लाम लेकर के आ गए थे, अल्लाह के नबी को अपना इमाम मान लिया था और हुजूर को कलमा पढ़कर वो हुजूर पर ईमान कबूल कर चुके थे और आलिम थे यहूदियों की तौरात इंजील जबूर के सब के। जैसे ही उन्होंने सुना फौरन कहने लगे हजरत झूठ बोल रहे हैं सारे, झूठ बोल रहे हैं। अब वो सारे के सारे सामने देखने लगे कि ओहो ये तो अपनों में ही से ही निकल गया बेदी, अब क्या करें। फिर हुज्जतबाजी के नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा हजरत आप कहिए कि तौरात लेकर आओ, तौरात मंगा लीजिए जरा इनसे, अभी यही फैसला होगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया ठीक है जाओ तौरात लेकर के आओ। अब चले गए तौरात लेने, तौरात लेकर के आए, लाने के बाद हुजूर ने कहा चलो पढ़ो क्या लिखा है इसमें। अब पढ़ने के लिए आदमी उंगली रखता है, उन्होंने देखा कि जीना के ऊपर जो सजाए मौत का जहां पे ऑर्डर है वो कहां लिखा हुआ है, जहां लिखा हुआ था ना उस हर्फ पे उंगली रख दी और उसके इधर जो लिखा था वो पढ़ दिया और उसके इधर जो लिखा था वो पढ़ दिया। देखे फिर इन्होंने ये किस कौन सी कंपनी है, किस मिट्टी से तैयार हुए हैं बनी इसराइल अल्लाह ही जाने। इन्होंने वहां उंगली रख दी उस पर जिना के सजा के ऊपर और आगे का पढ़ दिया और पीछे का पढ़ दिया, कहने लगे देखिए हजरत कहीं भी नहीं है। अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा हजरत उंगली उठवाइए इनकी, उंगली उठवाइए, सारा केस तो उंगली के नीचे है। अल्लाह के नबी ने फरमाया भाई उंगली उठाओ। अब जब ऑर्डर है तो फिर तो उठानी पड़ेगी उंगली, तब हल्के से करके उंगली उठाई तो वहां ऑर्डर लिखा था कि दोनों को खत्म कर दो।
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फिर दोनों के खत्म करने का फैसला फरमाया। अर्ज में ये कर रहा हूँ कि अल्लाह ने यहाँ पर ये जो बात कही है, यस्मऊना कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिफूनहू, ये अल्लाह के कलाम में भी गड़बड़ियां करते, उसकी मिसालें दे रहा हूँ आपके सामने कि अल्लाह के कलाम को भी कितना ये मोड़ तोड़ करके अपने हिसाब से सेट करके पेश करते, जो दिल में आए वो करते। इसलिए इनके बारे में ये वईदें बयान फरमाई जा रही है। ये है इन हजरात का मामला। इसलिए फरमाया गया कि ऐसी कौम है ये, मुसलमानों को अल्लाह ने तसल्ली अता फरमाई कि तुम इनके लिए ज्यादा परेशान मत हो, ज्यादा टेंशन न लेना। अगर ये आते हैं इस्लाम के अंदर और कबूल करते हैं बहुत अच्छी बात है, और अगर कबूल नहीं कर रहे तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये तो बड़ी जालिम कौम है, इन्होंने अपनी मजहबी किताबों को नहीं छोड़ा, ये तुम्हारी कहां से मान लेंगे। ये मजमून है इस आयत मुबारक आयत नंबर 75 में अल्लाह तबारक व तआला ने जो बयान फरमाया। बहरहाल ये आयत नंबर 74 और आयत नंबर 75 दो चीजें यहां पर इसके मजमून के अंदर है। अल्लाह ने यहां पर बनी इसराइल के बारे में पहले आयत नंबर 74 के अंदर उनकी कैफियत बताई है दिल के बारे में कि इनके दिलों की कंडीशन क्या हो चुकी है, और उनके दिलों की कंडीशन बताने के बाद फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने यहां पर दूसरी आयत मुबारक में मुसलमानों को तसल्ली दी है कि अगर बनी इसराइल इस्लाम कबूल नहीं कर रहे और ये इस्लाम के अंदर नहीं आ रहे तो ज्यादा परेशान मत होना, इनके दिल पत्थरों से ज्यादा सख्त हो चुके हैं, अब हक बात कबूल करने की सलाहियत नहीं बची है। ये है यहां पे बनी इसराइल का मामला। अब यहां पर मुझे आपके सामने इस वक्त में जो ये आपके यहां पर मसला चल रहा है उसकी थोड़ी सी वजाहत करनी थी। काफी लोगों ने सवाल भी किया, मैसेजेस भी आए सवालात के अंदर। ये जो आपका वायरस के बारे में मसला बना हुआ है, सुना तो होगा ना आप हजरात ने, सारे हजरात इसके अंदर बड़े मुतफक्किर हैं, बड़े फिक्रमंद कि ये अजीब मामला सामने आ गया और ऐसा लाइलाज मामला और परेशानी का और दिक्कत का और अजीब अजीब तरह की चीजें इसके बारे में मुआशरे के अंदर फैलाई जा रही है। एक दो बात जरा इसके ताल्लुक से दीन की रोशनी में इसकी क्या हिदायत है और इस्लाम ने हमें क्या चीजें अता फरमाई है, इस तरह के मौके के ऊपर वो दो तीन हदीसें अर्ज करनी है। सबसे पहली बात ये कि ये शुरू हुआ, इसका वजूद हुआ, इस वायरस का कहां से हुआ है वो तो आपको पता ही होगा, कहां से, चाइना से हुआ है, वुहान नामी शहर है, सिटी है, वहां से इसकी शुरुआत हुई है। और वहां से शुरू होने के बाद में खाली वहीं तक रहता, वहां पे ये है कितना खतरनाक, जो लोग जुड़े हुए हैं सोशल मीडिया से उन हजरात को पता होगा कि सैकड़ों लोग तो वहीं पे मर चुके हैं और हजारों से ज्यादा की तादाद के अंदर वहां पे लोग इसके अंदर मुब्तला है। और खाली वही एक मुल्क नहीं, वहां से लेकर के उसके अलावा तकरीबन 12 से 15 ममालिक के अंदर और पहुंच चुका है, और उसके अंदर एक हमारा मुल्क हिंदुस्तान भी है, यहां भी तशरीफ ले आया है, यहां भी आ गए हजरत। तो अब यहां भी आ गए और यहां भी पहुंच गए, और खुद आपके मुल्क के अंदर आज की मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था तो उसके अंदर था कि दो लोगों की केरला के अंदर तो तस्दीक हो चुकी है कि उनके अंदर ये वायरस मौजूद है, और तकरीबन 13 अफराद जेरे इलाज दिल्ली के अंदर हैं हॉस्पिटल के अंदर जिनके बारे में इसका शक है, और तेजी के साथ में दूसरों को, एक से दूसरे को लगने वाला मामला है इसका वायरस का। और सबसे बड़ी फिक्र की बात यह कि इसका अब तक कोई वैक्सीन या इसका इलाज दस्तियाब नहीं, कोई भी हिफाजती इंतजाम मौजूद है। जो इस वक्त के डॉक्टर से उनका कहना ही है कि हमें कम से कम इसकी वैक्सीन तैयार करने के लिए और इसका तोड़ लाने के लिए 3 महीने का वक्त चाहिए, 3 महीने के बाद में वो टेस्टिंग मोड के ऊपर आएगा और बाकी वो लोगों के लिए जो अवेलेबल होगा वो तकरीबन साल भर के बाद में।
अभी इतना लंबा अरसा है, वजूद में तो आ जाएगा, इलाज दस्तियाब भी हो जाएगा, क्योंकि ये भी हदीस के अंदर मेरे नबी ने फरमाया इन्नल्लाह लम यज़अ दाअन इल्ला वज़अ लहु शिफान, अल्लाह ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी जिसकी शिफा ना हो, अल्लाह ने हर बीमारी की शिफा उतारी है। तो बहरहाल ये आया है, उसके ऊपर मेहनतें चल रही है, 3 महीने का तो वक्त उन्होंने मांगा है और 3 महीने के बाद वो अवेलेबल नहीं होगा इलाज लोगों के लिए, वो टेस्टिंग मोड के ऊपर उसको अप्लाई करके फिर टेस्ट किया जाएगा और उसके बाद तकरीबन 10 महीने साल भर के बाद में वो लोगों के लिए दस्तियाब होगा। जब तक के लिए लोगों के लिए इस वक्त में आलमी मसला WHO जो आपकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसने इस मामले को लेकर के इमरजेंसी भी कर रखी, तो इस तरह के ये मामला हमारे यहाँ पर जो चल रहे हैं इस बारे में शरीयत ने, जाहिर सी बात है जहां पे कदम कदम के ऊपर छोटी छोटी चीजों के लिए हिदायत और रहनुमाई हो वहां पर इतने बड़े हसास मसले के लिए जरूर होंगे। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारक में क्या किस तरह की चीजें हैं वो थोड़ी सी आपके सामने अर्ज करनी थी। सबसे पहली बात तो ये ज़हन नशीन फरमाए कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाए इस हदीस मुबारक में इज़ा वुज़िअतिल फ़ाहिशतु फिल अर्ज़ी, के जब जमीन के अंदर बेहयाई आम हो जाती, जब जमीन के अंदर बेहयाई आम हो जाती, अल्लाह तबारक व तआला जब अल्लाह की नाफरमानी बिल्कुल कुल्लम कुल्ला होने लगती, किसी को जर्रा बराबर अल्लाह के हुक्म के तोड़ने का एहसास भी नहीं होता, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह फिर ऐसी ऐसी बीमारियां जमीन पे उतारता है जो उनके बाप दादाओं ने सुनी भी नहीं होती। अल्लाह ऐसी ऐसी बीमारियां उतारता है। और ये जो आप इस मामले के अंदर अब दुनिया उलझी है इस मसले को लेकर के इस वायरस के पीछे, ये कोई कोरोना वायरस पहली चीज नहीं है, इससे पहले वक्फे से ऐसे हालात आते रहे। चुनाचे एक वायरस आया था इससे पहले 2003 में SARS के नाम से, वो भी इसी कदर खतरनाक, तो उसकी हिस्ट्री इंटरनेट पर मौजूद है, आप वहां देखें उससे कितनी दुनिया में तबाही मची थी। इसी तरह 2012 उसके अंदर MERS नाम का एक वायरस आया था, MERS। तो ये अल्लाह तबारक व तआला हर वक्फे के बाद में इस तरह की जो चीजें आती हैं खुद से नहीं आ सकती, ये तो हमारा अकीदा है ना, ये सारी मिन जानिबिल्लाह है, और मिन जानिबिल्लाह है उसके अस्बाब जुड़े हुए हैं हमारे आमाल के साथ में। हुजूर ने फरमाया जब तुम्हारे अंदर बेहयाई आम होती है तो अल्लाह ये मामला कर देता। शादियों का हाल देख लो हमारे यहाँ जाके, यहाँ तो दरसे कुरान चल रहा है माशाल्लाह, मर्द हजरात भी यहाँ पे इस्लामी वजह खत्म है, खवातीन भी इस्लामी वजह खत्म में आ रही है। अगर यही सारी पब्लिक हो और कोई शादी हॉल हो और फिर वहां पे हम नजारा देखने जाकर के क्या हो रहा है, इन्हीं खवातीन को जो यहाँ पाबंदी से बुरके के अंदर बैठी हुई है, इन्हीं खवातीन को मैरिज हॉल में पहचानना मुश्किल हो जाएगा, ये वही औरत है। और जो मर्द हजरात यहां पर है और जो माशाल्लाह इस्लामी वादा खत्म में है, वही अपनी उन बीवी और बहनों को अपने साथ बाइकों पे आधे कपड़ों में बिठा करके मैरिज हॉल ले जा रहे होंगे, उनके वहां गैरत खत्म हो चुकी होगी। ये दूसरों की बीवियों को और बहनों को देख रहे होंगे, दूसरे इनकी को देख रहे होंगे, यही तो है इदा वुज़िअतिल फ़ाहिशतु फिल अर्ज़ी, जब जमीन में बेहयाई होगी तो यही हालात होगी। ऐसी ऐसी चीजें ईजाद होंगी जिनका पहलों ने अता पता भी नहीं सुना था, नाम भी नहीं मालूम था। तो ये हालात हमारे सामने आ रहे, सबसे पहले इस तरह के मामलात में पहले खुद हम अपने आप को इस्लाम के मुताबिक ढालने की कोशिश किया करें, इस्लाम पर अमल सबसे बुनियादी चीज है, फॉलो करें इस्लाम को, अपनी जिंदगी के अंदर दाखिल करें। खाली मस्जिद और मदरसे तक के हम मुसलमान नहीं है, हम बाजार के अंदर हो या दुनिया के किसी भी टॉप से टॉप तरक्की याफ्ता इलाके के अंदर हो, हम हर जगह के मुसलमान हैं।
हर जगह पर। इसलिए इस्लाम को मुकम्मल तौर पर अपने ऊपर अप्लाई करना चाहिए। ये नहीं कि दो चार चीजें ले ली, दो चार छोड़ दी। ये तो हरकतें बनी इसराइल कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात कि आदमी को इस तरह की चीजों से बचना चाहिए, गलत अमल से। दूसरी बात इस वक्त में जो अर्ज करनी थी, हदीस मुबारक, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब कहीं पर ये वबाई मरज फैले, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इदा समिअतुम, जब तुम इस तरह के वबाई अमराज के बारे में सुनो, फला तदखुलूहा, किसी खास शहर के अंदर अगर है, किसी मुल्क के अंदर अगर है, तो फरमाया वहां पे तुम ना जाओ, अपने आप को जाने से रोको, वहां पे मत जाओ वहां पर। और अल्लाह के नबी ने आगे फरमाया, व ईदा वका व अंतुम बिहा फला तखरुजू मिन्हा, हुजूर ने फरमाया और अगर कहीं पर शहर में आ जाए और तुम उस शहर के अंदर मौजूद हो, तो फरमाया वहां से भाग के ना जाओ। जिस शहर के अंदर है उस शहर में जाओ मत, और अगर तुम्हारे शहर के अंदर आ जाए तो शहर छोड़ के भागो मत। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हिदायत है। तो जहां कहीं भी वबाई अमराज आ जाए, वबाई अमराज का एक उसूल याद रखना, कुरान और हदीस की रोशनी में ये उसूल है कि आदमी जो वहां हो वो निकल के जाए ना, और जो बाहर का हो वो वहां पर आए ना। इस पर अमल होना चाहिए, बड़ी अहम चीज है हमारे लिए। इसी तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी अपने इलाके के अंदर और शहर में ऐसा कोई मरज आया और वो वहां से निकल के ना भागे और सबर करके वहीं पे रुका रहे और ये अकीदा बनाए कि मुझे तो वही होगा जो अल्लाह ने मेरी तकदीर में लिखा है, वही होगा जो अल्लाह ने लिख लिया है, और फिर अल्लाह न करे वो उस मरज में मुब्तला हो भी जाए और अगर उसे मौत आ भी गई, अल्लाह के नबी ने फरमाया फिर अल्लाह उसे शहादत का मकाम अता फरमाएगा, शहादत का दर्जा, फल अजरु शहीद, अल्लाह उसे शहादत का मकाम अता फरमाते। अल्लाह पे तवक्कुल और एतमाद किया, ये चीजें हमारे लिए बड़ी अहम है और बड़ी बुनियादी तालीमात ही इस्लाम की जो पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हमें अता फरमाई है। आदमी इन बातों का ध्यान करे, इस तरह के जब भी कभी हालात पेश आए दुनिया के अंदर, वबाई अमराज, तो उनमें इन बातों को ध्यान रखना चाहिए। इनसे बचने के लिए अब हमें क्या करना है, जरा दो तीन अमल बड़े बुनियादी में आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, इन अमाल को जरा ज़हन नशीन फरमा दें। जब भी कोई ऐसा वबाई मरज आए, कोई बीमारी इस तरह की चल रही हो, एक मरतबा हजरत थानवी नवरल्लाहु मरकदहु के जमाने में थाना भवन में वबाई मरज आम हुए, घर घर लोग बीमार, इंतकाल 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 कसरत के साथ में। उस वक्त हजरत थानवी नवरल्लाहु मरकदहु ने सीरत पाक की एक किताब लिखी और लिखने के बाद में वो तकसीम कराई और फरमाया कि लोग अपने घरों में सीरत पाक की तालीम को आम करें, सीरत की तालीम को आम करें, सीरत की किताब लिखवा के लोगों के घरों में तकसीम कराई कि सीरत की तालीम करो घर में, हुजूर की जिंदगी। बुक अगर है 200 पेजेस की तो रोजाना 1-2 पेज सबको बिठा करके पढ़ो घर के अंदर। हजरत थानवी फरमाते हैं कि जिस जिस घर के अंदर वो किताब गई और घर वालों ने पढ़ना शुरू किया, हजरत फरमाते हैं जिस घर के अंदर अब तक बीमारी नहीं आई थी, उस घर के अंदर अल्लाह ने बीमारी को दाखिल नहीं फरमाया, सीरत पाक की तालीम की बरकत से। और जहां पे हो चुकी थी वहां पर अल्लाह ने उतने ही लोगों के ऊपर रोक दी, बाकी को उसमें मुब्तला नहीं फरमाया। चुनाचे वबाई अमराज के अंदर ये हजरत थानवी नवरल्लाहु मरकदहु की बुनियादी हिदायत है, आदमी इस पर अमल कर सकता है। कोई सी भी जाकर के सीरत पाक की किताब ले और उसकी घर में तालीम कराया करे, वैसे भी हमारे लिए जरूरी है और हमें मुसीबतों से बचने का भी बड़ा अहम जरिया। तो सीरत पाक की तालीम चाहे 10 मिनट हो,
जरूरी नहीं कि आप घंटा दो घंटा ढाई घंटे तालीम कराएं, उससे घबराहट होती है। 10 मिनट घड़ी देख करके, 15 मिनट बस, वबाई अमराज से बचने के लिए। दूसरी एक खास चीज जिसका बड़ा एहतमाम करना चाहिए, हुजूर अली सलातु वस्सलाम ने हदीस मुबारका में एक दुआ बताई है, वो दुआ मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं आपके सामने, आज भी बता देता हूं। खाली यही एक वायरस नहीं, इसके अलावा दुनिया की जो भी परेशानियां और आफतें हैं, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी सुबह को और शाम को 3-3 मरतबा ये कलीमात पढ़ेगा, अल्लाह हर तरह की अजियत से और तकलीफ से उसको महफूज फरमाएगा। 3 मरतबा सुबह में, 3 मरतबा शाम में। क्या कलीमात है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो तालीम फरमाई, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फिल अर्ज़ी वला फिस समाई वहुवस समीउल अलीम। ये कलीमात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तालीम फरमाई कि 3 मरतबा सुबह में पढ़ो, 3 मरतबा शाम में पढ़ो। फरमाए फिर उसके बाद इंशाअल्लाह कोई मरज और वबाई चीज नहीं लग सकती। जबरदस्त चीज है यह हमारे लिए, इसका एहतमाम करें। तो पहली चीज बताइए, अपने गुनाहों को पीछे करें, गुनाहों को छोड़ें। दूसरी चीज आपके सामने बताइए, सीरत तैयबा, अल्लाह के नबी की जिंदगी का घरों के अंदर दर्द शुरू करें। और तीसरी चीज आपके सामने बताइए, इस दुआ को सुबह और शाम पढ़ने का मामूल बनाए। चौथी चीज जो हमें और आपको करनी है, जिसका खास एहतमाम करना चाहिए, वुजू से रहने का एहतमाम करें, बावजू रहने की कोशिश। हदीस के अंदर फरमाया, अल वुजू सिलाहुल मुमिन, वुजू मोमिन का हथियार है। और ये जो वायरस है ना, आपने देखा होगा चीनी लोगों को, अब चाइना वाले सर से पैर तक पन्नियों में लिपटे फिर रहे हैं, मुंह भी, हाथ भी, पैर भी, टांगे भी, पूरे पत्नी में लिपट रहे। और ये वॉश, हैंड वॉश, और ये इससे दो उससे दो, दुनिया भर की चीजें। पैगंबर इस्लाम ने हमें बेहतरीन तालीम दे रखी है, क्या? वुजू करो, बार बार वुजू करो, हैंड वॉश भी होंगे, सब कुछ होंगे। अच्छा देखें, तालीम भी कितनी प्यारी फरमाए, पहले 3 बार हाथ अच्छी तरह धोना, फिर हाथ में लेकर के मुंह में पानी लेना। हाँ, 3 बार पहले हाथ धुलवा दिए, ताकि जो भी आपका वायरस बैठा हुआ हाथ पे, वो पहले वो बह जाए, पहले वो बह जाएगा, उसके बाद आप लेकर के मुंह में करेंगे तो मुंह के अंदर जो फिजाओं से जाने वाला है, वो मुंह की क्लियरिटी हो जाएगी, वो साफ हो जाएगा। फिर सांस के जरिए से जो बार बार जा रहा है, पहले तो अल्लाह ने यहाँ पे अंदर झाड़ियां इतनी लगा दी नाक के अंदर कि जो चीज डायरेक्टली जा रही है वो सीधी हाईवे खाली नहीं मिलेगा, जाम में फंसेगी। अल्लाह ने ये निजाम बनाया, देखिए अल्लाह का निजाम है। नाक के अंदर अल्लाह ने ये बाल निकाले, वरना कोई भी चीज घुसती और सीधी जाती और दिमाग में पहुंचती। अब ये बाल इसने लगा दिए, इसी में फंस जाएंगी सारी चीज, वो वायरस यही अटका रहेगा। और आप डाल के पानी और जो ऊपर से रख के नीचे को दबाएंगे, वो सब बाहर। फरमाया सारा मामला साहब। देखिए अल्लाह के नबी की तालीमात कितनी प्यारी है, किस किस चीज का इलाज नहीं है। जितनी चीजें आपकी बॉडी की वायरस को कैच करने वाली थी, सब धुलवा दी हुजूर ने। अच्छा चेहरा धो लिया, ये हो गया, वो हो गया, सब कुछ धो लिया आपने, लेकिन बैक साइड रह जाती। हुजूर ने फरमाया, हाथ धो के फिर गुद्दी पे मसा कर लो। लीजिए वो भी आ गया, वहां भी पानी लगवा दिया। कान से कानों के अंदर भी उंगली घुमवा दी कि यहां भी हाथ फेर लो, ताकि कोई चीज यहां पे अटकी हो वो भी बाहर चली जाए। और फिर वुजू करा दी, पैर धुलवाए, और फरमाया खाली पैर नहीं धोने, उंगलियों के बीच में भी, जगहों के अंदर हाथ डाल डाल के साफ करो, कहीं वहीं वही वायरस बैठा हो, वहीं पकड़ा जाए कोरोना आपका। बहरहाल मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कितनी प्यारी तालीम अता फरमाई है। इस वक्त में अगर इस तरह की चीज से बचना है, बेहतरीन इलाज है बावजू रहना। कसरत के साथ में वजू कीजिए। हमारा क्या मामूल है,
सुबह में अगर नमाज पढ़ने के बाद 7-8 बजे किसी की वजू टूट जाए तो वो तो वजू करने को सोचता ही नहीं है, सोचता है अभी तो 1 बजे नमाज का टाइम आएगा, जब तक तो 4-5 बार तोड़ लूंगा। भाई तोड़ लेना, कोई अरज की बात नहीं है, लेकिन वजू तो कर लो, वजू तो कर लो। वजू करने के ऊपर सवाब मिलेगा, आप बिल्कुल फ्रेश हो जाएंगे, नीट एंड क्लीन हो जाएंगे, इसलिए आदमी को इसका इहतमाम करना चाहिए। ये बड़ी अहम चीज है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तालीम फरमाई। देखिए, खाने से पहले हाथ धोना, खाने से पहले हाथ धोना कितनी बड़ी हिदायत है कि खाना खाओ तो पहले हाथ धो लो, ताकि हाथ पर अगर कुछ लग रहा है, कोई गलत चीज है, कोई वायरस वगैरह है, वो खाने के जरिए तुम्हारे मुंह तक मुंतकिल ना हो और बॉडी में ना जाए, पहले हाथ धो। अच्छा, ये भी तालीम दी है कि धोने के बाद हाथ को साफ मत करो। अल्लाहु अकबर, ये भी तालीम कितनी प्यारी है। हाथ को खाने से पहले जब धोया जाए तो टॉवल से साफ करना मना है, क्योंकि हो सकता है टॉवल में पहले से ऑलरेडी कोई गलत चीज हो, वो फिर दोबारा हाथ पे लग जाए। मना फरमा दिया कि मत साफ करना। गीले हाथ से धोने के बाद डायरेक्टली उन्हीं हाथों से खाना है, बगैर किसी चीज को टच किए हुए। ये है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तालीम। कितनी पाकीजा है। इसी तरह फरमाया कि छींक और जमाई आए। अब छींक आ रही, सामने बैठे हुए 4-5 लोग, अब आदमी बीच में खूब बढ़िया डिजाइन मुंह का बना के जोर से छींकता है, सबको फैज पहुंचता उसका, और जमाई लेता ऐसे कि पेट तक देख ले सारे कि क्या खा रखा इसने, इतना बड़ा बड़ा मुंह खोल करके। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में आता है, हुजूर जब छींकते थे, जमाई लेते थे, अपने मुंह पर हाथ रख लेते थे या कपड़ा रखते थे, फिर छींकते थे। छींक रहे तो उसमें जरासीम दूसरे में मुंतकिल ना हो। ये हिदायत इस्लाम ने हमें दे रखी है, सारी चीजें हमारे पास मौजूद है, हमें कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं। तो बहरहाल अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इतनी पाकीजा तालीमात हमें और आपको अता फरमाई है, मुसलमानों को फायदा उठाना चाहिए इन बातों से। और एक बात याद रखना, अल्लाह को तकब्बुर और बड़ाई पसंद नहीं है, अल्लाह बड़ाई को पसंद नहीं करता। अभी 1 अक्टूबर 2019 का जो 1 अक्टूबर आया था, 1 अक्टूबर, उसमें चीन के अंदर, चाइना के अंदर मिलिट्री का जो शो होता है, परेड होती है, वो हुई थी। और उस मौके के ऊपर वहां के पीएम का बयान था, आप सर्च कीजिएगा, पढ़िएगा उसको। वहां के पीएम ने अपनी फोर्स को देख करके ये जुमला कहा था कि अब हमें दुनिया के अंदर कोई ताकत नहीं रोक सकती, दुनिया के अंदर आगे बढ़ने से कोई ताकत नहीं रोक सकती। ज्यादा बड़े जुमले आदमी को नहीं बोलने चाहिए, ज्यादा तकब्बुर और घमंड अल्लाह को पसंद नहीं आता। अल्लाह एक झटके में दिखा देता है इंसान की औकात क्या है। ये बड़ी इबरत की बात है। अभी 2-4 महीने पहले का ये जुमला है और आज अल्लाह ने नतीजा दिखला दिया कि भागे भागे फिर रहे हैं सारे के सारे। तो अल्लाह तबारक व तआला की पकड़ बड़ी खतरनाक है, और बड़ाई के जुमले अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं आते, आदमी को एहतियात रखनी चाहिए। और जुल्म अल्लाह तबारक व तआला को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, जुल्म अल्लाह के यहां नहीं चला करता। अभी तो बैन लगा रहे थे आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने भेजा वो मेरे पास में मैसेज, अजीब वो गरीब वाकई सही लिखा था। अभी तक तो खवातीन पे, मुस्लिम खवातीन पे बैन लगाया था कि बुर्का नहीं पहनेंगी, अल्लाह ने अब उनके मर्दों को भी बुर्का पहना दिया, मर्द भी बुर्का पहन के घूम रहे हैं। अल्लाह ने कहा करो औरतों पे पाबंदी, देखो मर्द भी बुर्का पहनेंगे, वो भी सारे बुर्के में आ गए। मुसलमानों को अभी कुछ दिन पहले वहां पर कुछ मखसूस मुसलमानों को डिटेंशन कैंप के अंदर पहुंचाया, बड़ा अजीब मामला वहां पे मुसलमानों की तारीख का चल रहा, बड़ा मुसलमानों के साथ में वहां पे जुल्म और ज्यादती का मामला, वो उनको कैंपों के अंदर महबूस किया गया, बंद किया गया। अभी वहां पे कुछ दिन पहले उन्हें बंद किया, अल्लाह ने पूरे पूरे शहरों को ब्लॉक करा दिया, फ्लाइटें तक कैंसिल करा दी, आना जाना एंट्री सब बिल्कुल ब्लॉक हुआ हुआ है, सब बिल्कुल बंद है।
ना किसी का आना ना किसी का जाना, दूसरों को ब्लॉक किया खुद ब्लॉक होके रह गए। अल्लाह को जुल्म पसंद नहीं आता। ये दर्स मेरे और आपके लिए भी है, बड़ाई ना हो हमारे अंदर, तकब्बुर ना हो, किसी पे जुल्म ना हो। अगर अल्लाह ने हमें ताकत और इख्तदार दे रखा है तो हम उसका गलत फायदा ना उठाएं। ये चीज मैंने इसलिए अर्ज कर दी कि ये इस वक्त में हमारे मुआशरे में चल रही थी, उसके ताल्लुक से ये दो चार बातें बतला भी दी है और एहतियाती जो तदाबीर है वो अर्ज कर दी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है अल्लाह खुद मुझको भी आप हजरात को भी तमाम तरह की आफतों से महफूज फरमाए। आज अल्लाह के फजल व करम से ये आयत नंबर 75 तक हमारी मुकम्मल हो गई है, बाकी आगे इंशाल्लाह 76 का दर्स आइंदा हफ्ते होगा। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سنتوں میں سلسلہ چل رہا تھا نماز کی سنتیں بتائی جا رہی ہیں قیام کی سنتیں چل رہی ہیں کھڑے ہونے میں آدمی کو کن باتوں کا دھیان رکھنا چاہیے وہ سنتیں گزشتہ ہفتے شروع کی گئی تھیں آج کی سب سے پہلی سنت ہے جس کا نماز کے اندر قیام کے اندر کھڑے ہونے میں دھیان رکھنا ہے وہ یہ ہے مقتدی کی تکبیر تحریمہ امام کی تکبیر تحریمہ کے ساتھ ہونا یعنی جب امام اللہ اکبر کہے تب مقتدی اللہ اکبر کہے پہلے نہیں اور بہت لیٹ نہیں بس اس نے اللہ اکبر کہنا شروع کیا اس کے بعد ہمارا ہو جانا چاہیے پیچھے پیچھے اس کے فوراً تو پہلی چیز یہ کہ ہماری اور اس کی ساتھ ساتھ میں ہو جانی چاہیے بعض حضرات وہی بات میں پھر سے کہتا ہوں کہ نیت کرنے میں ثنا پڑھنے کا ٹائم نکال دیتے وہ نیت کرتے رہتے نیت کرتا ہوں میں اتنی رکعت نماز کی اس امام کے پیچھے اس مسجد کے اندر اس محلے میں تو یہ ساری کی ساری نیت کرنے میں اتنے میں امام کے رد بھی شروع کر دیتا وہ سنا بھی نہیں پڑھ پاتے اس کی ٹینشن نہ لیا کریں آپ نیت مان کے کیوں کھڑے ہو رہے ہیں ورنہ کون کس کی مانتا اب ہم امام کی مان رہے ہیں کیوں مان رہے ہیں اس لیے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں اس کے پیچھے بس اتنا ارادہ کافی ہے ہمارا سوچ لیا ہے اپنے دل کے اندر اور سنا پڑھ لی چاہیے آدمی کو نیت مان کے سبحانک اللہم وبحمدک یہ پڑھنی ہے ہمارے لیے سنت ہے یہ چھوٹ جاتی ہے بہت سے لوگوں کی اس لیے اس کا اہتمام کیا کریں دوسری سنت دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھنا دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھنا تو یہ جو دائیں ہاتھ کی ہتھیلی ہے یہ بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کی پشت پر رکھنا یہ جو الٹا ہاتھ ہے اس ہاتھ کی یہ جو بیک سائیڈ ہے اس کے اوپر سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی رہنی چاہیے یہ ہتھیلی یہاں پر آئی کوئی کلائیاں پکڑ لیتا آگے کو کر کے کوئی یہاں سے پکڑ لیتا کوئی آگے سے پکڑ کر عجیب عجیب طرح سے نماز میں پکڑتے ہیں لوگ ہاتھ کو ایسے نہیں ادھر کی ہتھیلی ادھر والی ہتھیلی کی پشت پر رہے گی پیچھے کی سائڈ پر تیسری سنت ہے چھوٹی انگلی اور انگوٹھے سے حلقہ بنا کر گٹے کو پکڑنا یہ جو چھوٹی انگلی ہے اس سے اور انگوٹھے سے حلقہ بنا لیں اگر ادھر مل جائے کسی کی تو بہت اچھی بات نہ ملے تو زبردستی اسی کے پیچھے نہ پڑے رہے ملانے کے کبھی اسے ہی پکڑتے رہیں کہ مل نہیں رہی مل نہیں رہی جتنا ہو سکے اتنا پہنچا دیں اور اس کے بعد میں یہ ادھر پہنچا کے گٹے کو مضبوطی سے پکڑ لیں یہ حلقہ بن جائے گا گول اس سے گٹے کو پکڑ لیں ہتھیلی کلائی کے اوپر آ گئی یہ یہاں پر پیٹھ پر آ گئی اس کے ہتھیلی کے اور گٹا بنا کر کے اس کو پکڑ لیا کلائی کو اور پھر اس کے بعد درمیانی تین انگلیوں کو کلائی پر رکھنا یہ جو تین انگلیاں ہیں بیچ کی یہ کلائی پر رہیں گی تو یہ پوری ہماری پوزیشن بنے گی کہ ہتھیلی ہتھیلی پر اور انگلیوں سے گٹا پکڑ لیا اور تین انگلیاں کاہے پر کلائی پر اور اس کے بعد ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا ہاتھ جو باندھے جائیں گے وہ کہاں باندھیں گے ناف کے نیچے ناف جانتے ہیں نا سونڈی جسے بولتے ہیں یہاں پر اس کے نیچے ہاتھ رکھے جائیں گے اکثر لوگ اوپر رکھتے ہیں یا ہاتھ کے نیچے ناف رہتی ہے
हाथ को नीचे करना है और नाप को ऊपर, ये सुन्नत तरीका है। और आखिरी सुन्नत है क़याम की सुन्नतों में सना पढ़ना, यानी सुबहानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका वतबारकस्मुका वतआला जद्दुका वला इलाहा गैरु, इन कलिमात का पढ़ना सुन्नत है, इन कलिमात को भी पढ़ लेना चाहिए, मसनून है। अगर एक पारे को रोजाना 5 मरतबा पढ़ें और 30 दिन में अगर 30 पारे पूरे कर लें तो एक महीने में 5 कुरान पूरे हो जाएंगे, तो कुछ हर्ज की बात तो नहीं, सवाब में कोई कमी तो नहीं होगी? नहीं होगी, बिल्कुल पूरा सवाब मिलेगा। अगर आदमी कुरान पाक पढ़ रहा है, एक ही पारा रोजाना 5 बार पढ़ता है, तो जाहिर सी बात है 5 पारों ही का सवाब मुकम्मल मिलेगा। ये जरूरी नहीं कि नया ही पढ़े, उसी को रिपीट करने में भी वही सवाब है पूरा। वो लोग जिनको गैर मजहब की रस्में पसंद होती हैं, जैसे बर्थडे एनिवर्सरी वगैरह, और वो उनको मानते हैं, तो क्या कयामत के दिन वो लोग गैर मजहब लोगों के साथ उठाए जाएंगे? देखिए, गैर मजहब के साथ उठाए जाने का तो हम फैसला नहीं कर सकते, लेकिन हाँ ये जरूर है, हुजूर ने फरमाया जो आदमी जिसके साथ मोहब्बत करता है, जिसके लाइफ स्टाइल को अपनाएगा, जिसकी जिंदगी के मुताबिक अपनी जिंदगी बनाएगा, अल्लाह उसका हशर उसी के साथ फरमाएगा, ये हदीस में आता है। इसलिए डरना जरूर चाहिए, गैरों की चीजें इख्तियार करेंगे, पसंद करेंगे, अगर अल्लाह ना करे उन्हीं के साथ हशर हो गए तो फिर क्या होगा हमारा? इसलिए आदमी को इससे एहतियात रखनी चाहिए। अगर कोई औरत घर के खर्चे में से और शौहर के बच्चों की कमाई में से कुछ पैसे अपने पास जमा कर ले और फिर वो अपने पैसे शौहर को दे और ये कहे कि वो उसका मेहर अदा कर दे, तो क्या उसका ऐसा करना सही रहेगा? इस क्वालिटी की भी है नेक खवातीन, माशाल्लाह कमाल की बात है, वरना तो वो पता भी नहीं देती ब्लैक मनी, तो जब ही पता लगता जब नोटबंदी होती है। तो अगर कोई औरत इस तरह से इकट्ठा कर रही है और धोखे से नहीं कर रही, शोहर ने जरूरत के लिए दिए उसमें से बचा लिए, बच्चों ने दिए उसमें से उसने बचा लिए, और इकट्ठे करके वो शोहर से कह लीजिए ये आपको दे रही हूं, अब आप ये मुझे रिटर्न दे दीजिए, मेरा मेहर अदा कर दीजिए, तो अदा हो जाएगा मेहर तो। लेकिन मुझे तो नहीं लगता, पता नहीं है औरत ही ने लिखा है या किसने लिखा है, ऐसा होना बहुत मुश्किल मामला है, ये कमाल की बात है अगर ऐसा हो जाए तो, सुभान अल्लाह। ऐसे मर्द को चाहिए 2 रकअत शुक्राने की पढ़े जाकर के। औरतें पाइचे में स्पंज लगाती हैं, लेकिन बाद लोग कहते हैं कि पाइचे में लगाने से नमाज नहीं होती, क्या ये बात सही है? क्यों नहीं होगी उससे नमाज, स्पंज से क्या परेशानी की बात है? हमारी मस्जिद में अजान की वजह से बहुत लड़ाई झगड़ा होता है, वो कहता है मैं पढ़ूंगा, वो कहता है मैं पढ़ूंगा, आप बताएं। देखें, अगर अजान के लिए मामला हो रहा है तो जो मुअज्जिन है बाकायदा ड्यूटी जिसकी लगाई गई है वो पढ़ने का हकदार है। अब अगर वो इजाजत दे तो जिसको वो इजाजत देगा वो पढ़ेगा, और अगर वो किसी को ना दे तो कोई नहीं पढ़ेगा, खत्म बात। मुअज्जिन की इजाजत जरूरी है, और वरना अगर ज्यादा झगड़ा हो तो मुअज्जिन को चाहिए किसी को ही ना पढ़ने दे, खुद ही पढ़े, ताकि ये मामला वहां पे इख्तिलाफ का पैदा ही ना हो पाए। बाल लंबे करने के लिए कोई दुआ हो तो बताएं, काफी वक्त हो गया लेकिन बड़े नहीं होते, इसके लिए भी दुआ चाहिए। तो दुआ पढ़ सकते हैं, कोई अरज की बात नहीं है। कुरान पाक के अंदर 30वें पारे में सूरह 3 है, व तीन व जैतून, उसके अंदर एक आयत है, लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीन। इस आयत मुबारक को 11 मरतबा पढ़ के हाथों पे दम करके बालों के ऊपर फेर लें, अगर अल्लाह ने मुकद्दर में लिखा होगा तो इंशाअल्लाह इसकी बरकत से जरूर बढ़ेंगे। बड़े भाई का इंतकाल तकरीबन 2 बजे हुआ था, तारीख चांद की और अंग्रेजी की दोनों साथ चल रही थी, इसलिए 30 सितंबर को इंतकाल हुआ। आपसे ये पूछना है कि 5 फरवरी को इद्दत पूरी हो जाएगी, हम अपने रिश्तेदारों को खाने पर बुलाना चाहते हैं, आप बताएं कि रिश्तेदारों को खाने पे बुलाएं या नहीं? इद्दत खत्म होना कौन सी खुशी की बात है? ये कौन सी दावत का मौका है? ये दावत का मौका नहीं है, इद्दत के खत्म पे कोई दावत नहीं करनी चाहिए, ये गलत है, बिल्कुल गलत है, और रस्म है।
इसलिए हरगिज ऐसा ना करें दावतें, वरना ऐसे ही बढ़ती चली जाती हैं चीजें। कोई शरीयत की तरफ से ऐसे हिदायत इद्दत के खत्म पर नहीं है, इसलिए इससे एहतियात रखनी चाहिए। अगर कोई लड़की मुकम्मल पर्दा करती है तो क्या उसे अपने उस्ताद से, जो कि मर्द हैं, पर्दा करना चाहिए? लोग कहते हैं कि उस्ताद तो बाप के बराबर होते हैं, उनसे पर्दा नहीं है। देखें, बाप के बराबर होते हैं लेकिन बाप नहीं होते, समझे ना? बराबर होने से शरीयत का मसला नहीं खत्म होगा। उस्ताद की बात मेरे भाई बहुत दूर की है। हुजूर अपनी उम्मत की खवातीन से पर्दा फरमाते थे, मेरे नबी पर्दा करते थे, तो अब कौन उस्ताद और कौन शागिर्द रह गए दुनिया में? और आजकल तो आपको बताए शैतान का मामला कितना आगे बढ़ चुका है, उस्ताद और शागिर्द भी बचे हुए नहीं है। इसलिए हरगिज भी पर्दे में जर्रा बराबर कमी नहीं होनी चाहिए। अव्वलन तो पढ़ने से ही एहतियात रखें, ना महरम मर्द से पढ़ने में, लेकिन अगर जरूरत मजबूरी हो भी तो पूरे पर्दे के एहतमाम के साथ में, जर्रा बराबर बाप होने की का दर्जा होने की वजह से पर्दे में रियायत नहीं है, इसलिए इसका ध्यान रखा करें। कोई लड़की कुरान हिफ्ज कर रही है और उसकी उस्ताद खुद हाफिज नहीं है, तो क्या ऐसी से हिफ्ज करना दुरुस्त है या नहीं? कर सकते हैं, अगर वो कोई कराने वाला है, खुद हाफिज नहीं है और आपको हिफ्ज करा दे, कोई इसमें शरीयत की तरफ से पाबंदी नहीं है, कर सकते। जब से हमें मालूम हुआ है कि फोटो खिंचवाना गुनाह है, हम नहीं खिंचवाते। अब जो अनजाने में पहले खींचे हुए और बचपन के फोटो भी हैं, उन्हें रखने से कोई गुनाह तो नहीं होगा? देखें, जो खींचे हुए हैं पहले से, अब मैं अगर ये कहूं कि सारे एक साथ में खत्म कर दें या पूरा पूरी फाइल डिलीट मार दें जो आपने सेव कर रखी है अपनी मेमोरी कार्ड में, तो बहुत भारी होता है, क्योंकि उसमें बहुत दूर दूर की मेमोरीज होती है। उसका आसान तरीका है कि रोजाना 10 12 15 फोटो डिलीट करने शुरू कर दें। खत्म तो करने पड़ेंगे, ये तो तय है, खत्म तो करने पड़ेंगे। वो चाहे एक बार में आदमी कड़वा गुड़ पी ले या आहिस्ता आहिस्ता करके खत्म कर दे, खत्म तो कर दे। क्योंकि अगर हमने अपनी पसंद से खिंचवाए और पोज बना बना के खिंचवाए, वो चाहे जबकि वो पकड़ हमारी होनी, इसलिए उन्हें खत्म करना है और डिलीट करना है और अपने पास से खत्म करना है। अब चाहे उसे एक बार में खत्म करें या थोड़ा थोड़ा करके खत्म करें, वो आप बेहतर समझें। जिसको जो आसानी हो उसके मुताबिक वो उसको खत्म करे। बहरहाल इसके रखने की शरीयत ने इजाजत नहीं अता फरमाई। दुआ कर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اے اللہ ہم سب کے ساتھ میں رحم کا کرم کا فضل کا معاملہ فرما یا اللہ ہماری خطاؤں کو لغزشوں کو غلطیوں کو محض اپنے فضل و کرم سے معاف فرما میرے اللہ آپ نے ہمیں کروڑوں نعمتوں سے نوازا ہے اے اللہ ہم آپ کی ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتے یا اللہ جہاں آپ نے اتنی ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں ہماری درخواست ہے کہ یا اللہ ہم سب کی مغفرت بھی فرما دے اے اللہ ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری تمام غلطیوں کو درگزر فرما اے اللہ جتنے حضرات یہاں پروگرام میں شریک ہو رہے ہیں اے اللہ سب کی شرکت کو قبول فرما اے اللہ سننے والے کو اور سنانے والوں کو سب کو بہترین اجر اور بدلہ عطا فرما اے اللہ ہمیں ان باتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہر طرح کی بیماریوں سے اور وباؤں سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ ہم سب کی مکمل حفاظت فرما اے اللہ ہر طرح کی بیماریوں سے ہمیں محفوظ فرما اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما اے اللہ سب کو شفائے کاملہ عطا فرما یا اللہ سب کو مکمل صحت عطا فرما یا اللہ جو جس لائن سے پریشان ہیں میرے اللہ سب کی پریشانی کو آپ جانتے ہیں اللہ غیب کے خزانوں سے سب کی پریشانیوں کو دور فرما
अल्लाह हमने इस वक्त में जो मांगा है वो भी आता फरमा, जो जरूरी हो और मांगने से रह गया हो मेरे अल्लाह बगैर मांगे वो भी आता फरमा। हमारी इन तमाम दुआओं को हमारे आका हमारे महबूब सरवरे दो आलम जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में कबूल फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बल आलमीन।